अटल आवासीय विद्यालय भी वहां खोला जाए। धन्यवाद जी। अब जीरो आवर फिर प्रारंभ करते हैं हम जी। श्री के राम मोहन नायडू जी। थैंक यू ऑनरेबल चेयरमैन सर फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी टू स्पीक इन जीरो आवर। आई लाइक टू टेक अप एन इम्पॉर्टेंट इशू रिगार्डिंग द एक्स सर्विसमैन ऑफ दिस कंट्री सर। सर व्हेन द जवान्स कंप्लीट देयर सर्विस एंड इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू रन देयर होम्स ऑन द मंथली पेंशन अलोन सर। And if you look at their age, they are in their 40s and 50s after coming out of the service, well within their working age. And if they find active jobs, they are able to work for another 10 to 20 years at least, sir. But it is very difficult to see that even after sacrificing so much for the country, they are not able to find good jobs, even if they are highly skilled, highly trained and highly experienced and in fact highly disciplined also. My constituency has the highest number of recruitments in the army from the state of Andhra Pradesh, sir, and I see them day in and day out. I visit their families and it is very difficult to see them in that situation after coming out of service, sir. For this, I have two suggestions that I want to offer to the central government. The most important one is to fill up the vacancies that are given to the ex-servicemen category, sir. Group C posts have 10% and Group B posts have 20% in the central department, sir. But if you look at the statistics that the Defence Ministry has, in fact, they only gave it to us, sir. The Group C post, out of 10%, only 1.29% is filled. And out of 20% in Group D post, only 2.66% is bold and filled. And this is prevalent in 34 out of 77 central government departments, sir. And in fact, the PSBs, public sector banks, have a reservation for ex-servicemen, sir. And PSUs, public sector units, have reservations, sir. Sir, but none of them are up to the mark, sir. So there is an emergency in filling up these vacancies so that we can do justice to them. And the other suggestion that I want to give is because there are 60,000 ex-servicemen coming into the pool every year. So there is a need to put up a portal, sir, online portal where the ex-servicemen can register and also the companies who want highly skilled and trained people, they also can register and there can be a win-win situation, sir. This job portal will benefit lakhs of ex-servicemen in this country and we have a responsibility to ensure that brave jawans have a dignified and well-deserved lifestyle for their invaluable service and sacrifice for this great country, sir. And I thank you for giving up Shri P.P. Chaudhary ji. कृपया एक मिनट, सभी मान्य सदस्यों से मेरा अनुरोध है, ओनली वन मिनट, आधा मिनट बेटर प्लीज। धन्यवाद जी। सभापति महोदय जी, सभापति महोदय, मैं आपका ध्यान राजस्थान की कांग्रेस सरकार द्वारा प्रशासनिक विफलताओं, अनावश्यक एवं राजनीतिक प्रयोजन से बंद की जा रही इंटरनेट सेवाओं की ओर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। महोदय, एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयासों से भारत में डिजिटल क्रांति लाई जा रही है, जहां आज सब्जी वाले से लेकर हवाई जहाज का टिकट भी इंटरनेट से हो रहा है, लेकिन राजस्थान की कांग्रेस सरकार इस क्रांति में अनावश्यक रूप से बाधा डाल रही है। महोदय, दूर संचार सेवाओं के अस्थायी निलंबन के नियम किसी भी सरकार को सार्वजनिक आपातकाल या सार्वजनिक सुरक्षा के मामलों में इंटरनेट बंद करने का अधिकार देते हैं, लेकिन राजस्थान की कांग्रेस सरकार अपनी विफलताओं और घटिया मैनेजमेंट को छिपाने के लिए हमारे बच्चों के लिए हो रही परीक्षाओं को भी सार्वजनिक आपातकाल या सार्वजनिक सुरक्षा के लिए खतरा मान रही हैं। परीक्षाओं के दिन बच्चों को इंटरनेट बंदी के कारण बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। महोदय, ये बहुत शर्म की बात है कि आज इस डिजिटल युग में राजस्थान में इंटरनेट बंद के आंकड़े 100 को पार करने वाले हैं, जिसके कारण राजस्थान देश में सबसे अधिक इंटरनेट शटडाउन वाला राज्य बन गया है। ये स्थिति चिंताजनक है, क्योंकि ये मनमाने इंटरनेट शटडाउन नागरिक स्वतंत्रता और उनके मौलिक अधिकारों पर हमला है। साथ ही आर्थिक स्तर पर भी अकेले इंटरनेट शटडाउन से बहुत नुकसान हुआ है। महोदय, कांग्रेस सरकार द्वारा अपनी प्रशासनिक विफलताओं को छिपा करने के लिए इंटरनेट शटडाउन का इस्तेमाल करना राज्य के हित में नहीं है। श्री मनीष तिवारी जी, मेरा सदन के माध्यम से माननीय गृह मंत्री जी वो दूर संचार मंत्री जी से अनुरोध है कि वे राजस्थान की कांग्रेस सरकार द्वारा अब तक किए गए इंटरनेट शटडाउन की रिपोर्ट मांगे और आगे ऐसे कदम उठाने से पूर्व केंद्र सरकार को शटडाउन के कारण बतावे। बहुत बहुत धन्यवाद जी। मनीष सभापति महोदय, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सभापति महोदय, सूबाए पंजाब ऊर्जा पैदा करने के लिए महानदी कोल फील्ड से कोयला लेता है।
रेल मार्ग से अगर पंजाब वो कोयला सीधा लाया जाए तो 1830 किलोमीटर पड़ता है। ऊर्जा मंत्रालय ने 30 नवंबर 2022 को पंजाब सरकार को एक खत लिखा और उसमें कहा कि आप रेल मार्ग से सीधा कोयला नहीं लेके आ सकते, आप पैरादीप की बंदरगाह पे कोयला लेके जाएंगे, फिर समुद्री मार्ग से श्रीलंका के रास्ते होते हुए जो अडानी की बंदरगाह है आपके दहेज में और मुंद्रा में वहां पे कोयला उतारेंगे और फिर 1500 किलोमीटर वहां से रेल मार्ग से वही कोयला पंजाब लेके आएंगे। मेरा सीधा सीधा सरकार के ऊपर आरोप है कि अडानी को फायदा पहुंचाने के लिए ऊर्जा मंत्रालय ने पंजाब सरकार के साथ पंजाब के लोगों के साथ वितकरा किया है और कोयले के ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट है सभापति महोदय वो 4,350 रुपए पर टन से बढ़कर आपके 6,750 रुपए टन हो गया है। एक किलोवाट एक यूनिट की जो कीमत है ऊर्जा की वो 3.60 रुपए से बढ़कर 5 रुपए हो गई है। मैं आपके माध्यम से सरकार से अनुरोध करना चाहता हूं कि ये जो पंजाब के लोगों के साथ आवाम के साथ वितकरा किया जा रहा है इस खत को वापस लिया जाए और महानदी कोल फील्ड से सीधा रेल मार्ग के जरिए कोयला लाने की अनुमति प्रदान की जाए। बहुत बहुत धन्यवाद जी। धन्यवाद सभापति महोदय। मैं हमेशा की तरह बिहार की चर्चा करूंगा और बिहार के 52% लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं जो बेरोजगारी और भुखमरी के कगार पर हैं। महोदय मेरा आपसे ये अनुरोध है कि जब जब सरकारें हिलती हैं तो वहां एक जातिगत जनगणना शुरू कर दिया जाता है, कभी पिछड़ा को अति पिछड़ा में बांट दिया जाता है, कभी दलित को महादलित में बांट दिया जाता है और आज बिहार के 4 करोड़ लोग पूरे भारतवर्ष में गरीबी के मार के कारण चले गए हैं, उनको पता नहीं इस आरक्षण से लाभ हुआ कि नहीं। मेरा अनुरोध है सरकार से कि कितने लोग जो बिहार से 4 करोड़ लोग बाहर चले गए वो किस जाति के हैं, कब गए और क्या क्या काम करते हैं, इसका सेंसस किया जाए। साथ साथ महोदय मेरा उसके साथ एक और अनुरोध है कि ये देश के सभी सांसद यहाँ बैठे हैं और कई सारे सांसद चाहे आंध्र प्रदेश के हों, तेलंगाना के हों, कर्नाटक के हों, राजस्थान के हों, मध्य प्रदेश के हों, कई सारे राज्य बिहार से अमीर हैं और खास करके पंजाब में हमारे मित्र यहाँ बोल रहे थे, चाहे वो गुजरात में गए हों, चाहे तमिलनाडु के हमारी सुमति जी बैठी हुई है, हमारे मजदूर वहां जाते हैं उनकी मौत हो जाती है और सांसदों के ऊपर जिम्मेवारी होता है कि उनके शरीर को डेड बॉडी को वहां से मंगाया जाए। मेरा ये अनुरोध होगा कि सभी राज्य सरकारों को ये निर्देशित किया जाए कि अपने अपने यहाँ कम से कम ऐसा कानून बनाए कि बिहार के जो गरीब मजदूर वहां मरते हैं जिनकी मौत हो जाती है उनके शरीर को कम से कम सम्मान पूर्वक उनके अपने गांव तक पहुंचे श्री जयदेव गल्ला जी व्यवस्था करें, यह हमारी मांग है। सारे माइग्रेंट सारे स्टेट्स का। थैंक यू सर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। सर द कोत्तपेट महिला मंडलिन इन गुंटूर हैज बीन इंप्लीमेंटिंग द स्वाधार गृह दैट इज द वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप स्कीम सिंस 2007। इट हैज बेनिफिटेड सेवरल डिस्ट्रेस्ड वुमेन। While the funds were received by the organization after the submission of inspection reports from till 2012, from the 2013 financial year onward, disbursements worth Indian rupees 1,19,40,000 rupees have been pending, despite the timely submission of reports. Sir, of the aforementioned, a total of 33,24,000 has accumulated over 4 financial years from 2013 to 16. And has been pending under the previous pattern, where the funds were directly transferred to the organization from the Government of India after the timely submission of satisfactory reports. Sir, a total of 86,15,000 rupees accumulated over the past financial year, starting from financial year 2017, under the revised pattern of shared implementation, are also pending. May I also request that the steps be taken to revalidate the organization by the concerned authorities. It has been pending since April 2020. An acute financial crisis, they're going through an acute financial crisis, and they're unable to support the smooth functioning of the scheme, sir. I request the Honourable Minister for Women and Child Development through you, sir, to clear the pending disbursements from the Government of India, and also to take steps to direct the Government of AP to release the pending funds to the organization. Shri Lauro Faujaji, please. Thank you very much, sir. Sir, I would like to raise particularly on the matter that the boundaries of Manipur was demarcated in the year
1872-74, that is in the 18th century. In the 20th century, when the state of Nagaland was created, the boundaries were demarcated. That was in 1963. Again, reiteration of the boundaries of the states of Manipur and Nagaland were demarcated in the year 1972. So that being so, and the people living across those borders, they lived peacefully together, coexisted peacefully. But in recent years, in the 21st century, the Southern Angami people from Nagaland, they encroached into the land of Manipur, across Manipur. A large territory was, they had constructed roads under the vigil of armed volunteers with sophisticated weapons. And that is why the Manipur government responded and they placed security personnel along the border. Because of the response that the Manipur government did, the people from the Southern Angami people from Nagaland, they banned the Mao people from entering into Manipur, into Nagaland. And so many of their trucks, their goods were being burned down, they were destroyed, and then many of these people were also harassed and beaten up. And so this started on the 15th of December, 2022. It is continuing even until this day. And therefore, I would urge, I had approached even the Union Home Ministry also to look into the matter, but so far nothing is coming forth. I urge upon your indulgence to see that this is cleared as soon as possible, and that because the fundamental rights of the people are being, not taken care of. Shri Ramcharan Vohra ji, एक मिनट का कृपया अनुशासन स्वीकार करें। धन्यवाद सभापति महोदय, मुझे आज शून्यकाल में बोलने का अवसर दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से सूचना एवं प्रसारण मंत्री जी का ध्यान एक महत्वपूर्ण विषय पर की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं। महोदय, मेरे गृह राज्य राजस्थान के मुख्यमंत्री अपनी सरकार की विफलताओं की खबर न छापने और सरकार की योजनाओं को बड़ा चढ़ाकर पेश करने के लिए मीडिया को मजबूर करते हैं। ये लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को कमजोर करने की एक बहुत बड़ी साजिश है। महोदय, मुख्यमंत्री जी ने अपनी सरकार की दूसरी वर्षगांठ पर आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पत्रकारों को कहा कि अगर विज्ञापन लेना है तो मेरी बात को छापो, अगर विज्ञापन लेना है तो जैसा मैं कहूँ वैसा छापो। ऐसा माननीय मुख्यमंत्री जी दबाव इस मीडिया पर बना रहे हैं। राजस्थान के सबसे मुख्य एवं सबसे पुराने दैनिक राष्ट्रदूत के प्रबंधक निदेशक श्री राकेश शर्मा ने वित्तीय को नुकसान पहुंचाकर स्वतंत्र पत्रकारिता को पूरी तरह खत्म करने के इस प्रयास के खिलाफ प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया में शिकायत की। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया ने मामले की गंभीरता को देखते हुए जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में एक जांच समिति गठित की। जांच समिति का वक्तव्य मैं सदन में पढ़कर सुनाना चाहता हूं। प्रथम दृष्टया ये प्रतीत होता है कि विज्ञापन जारी करने में समाचार पत्र राजदूत के साथ भेदभाव किया जा रहा है। उपयुक्त मामले में हम इस मामले की अधिक विस्तार से जांच कर सकते हैं। उक्त तथ्यों की पृष्ठभूमि में जांच समिति काउंसिल ने अनुशंसा करती है कि वह राजस्थान के मुख्यमंत्री के उक्त कथन पर अपनी घोर अप्रसन्नता व्यक्त करें। काउंसिल यह भी देख सकती है कि भविष्य में इस तरह के बयानों से बचा जा सके, क्योंकि इसका प्रिंट मीडिया पर बुरा प्रभाव पड़ता है। माननीय आपके माध्यम से सूचना एवं प्रसारण मंत्री महोदय से आग्रह करना चाहूंगा कि इसको संज्ञान में ले और उचित कार्रवाई कर मीडिया के डॉक्टर बचा जा सके। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मैं आपके माध्यम से अपने क्षेत्र की बहुत बड़ी समस्या का ध्यान दिलाना चाहता हूं। सर, आवारा गायें और आवारा जानवर किसान के लिए मुसीबत बन चुकी है। रामपुर मुरादाबाद क्षेत्र के अंदर 100-200 गायें एक ही गांव में चरती हैं। छोटे किसानों ने गेहूं की फसल नहीं लगाई है, या फिर रात रात भर वो जागते हैं, आपस में लड़ते हैं और एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाते हैं। सर, इसी तरह से इन गायों से जो एक्सीडेंट होते हैं, उसमें एक्सीडेंट तो होता ही होता है, साथ साथ जो कथाकथित गौ रक्षक हैं और जो इस अटेंशन सीकर्स हैं, वो आ जाते हैं, वो उस पर इल्जाम देते हैं और उसको मारने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा सर, आप भी यूपी से हैं, कुत्तों की समस्या बहुत बड़ी है।
हर हफ्ते कोई ना कोई खबर आप अखबार में पढ़ते होंगे कि मासूम बच्चों को कुत्तों ने नोच दिया, जान से मार दिया। सर मैं जब मेयर था मुरादाबाद का तो मैंने जंगल में भेज, सर इसको जंगल में भेजा जा सकता है, कुत्ते मंकीज और गायों तक को भेजा जा सकता है, या इनके रहने का इंतजाम होना चाहिए। ठीक, श्री दिनेश चंद्र यादव जी। मेरा जी आपका बात। धन्यवाद सभापति महोदय। मेरे संसदीय क्षेत्र मधेपुरा में पूर्व मध्य रेलवे अंतर्गत सहरसा जंक्शन से बैजनाथपुर रेलखंड के बीच संपार संख्या 105 जो सहरसा शहर के बीच में अवस्थित है, पर आरओबी नहीं रहने से वहां सतत जाम की समस्या बनी रहती है। जाम घंटों घंटों रहने के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है, खासकर स्कूली बच्चे, बीमार लोग और न्यायालय जाने वाले लोगों को भारी कठिनाई होती है। अतः जनहित में बीआईपी रोड और हटिया गाछी के बीच संपार संख्या 105 पर आरओबी निर्माण कराने की मांग मैं माननीय रेल मंत्री से करता हूं। धन्यवाद। निहाल चंद जी। सभापति महोदय, सभापति जी, इस देश के अंदर करीबन 450 से ज्यादा बोलियां बोली जाती है। मैं आपके माध्यम से केंद्र सरकार का ध्यान राजस्थान के राजस्थानी भाषा की तरफ दिलाना चाहूंगा। 1936 के अंदर जब राजस्थानी भाषा की पहली मांग राजस्थान में उठी थी, राजस्थानी भाषा को 8वीं सूची में शामिल करने के लिए राजस्थान के 10 करोड़ लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा 8वीं सूची में शामिल करने के लिए मैं केंद्र सरकार से आग्रह करता हूँ। 25 अगस्त 2003 के दिन राजस्थान विधानसभा में आदरणीय भैरव सिंह जी शेखावत के नेतृत्व में एक संकल्प प्रस्ताव पारित किया था कि राजस्थानी भाषा को 8वीं सूची में शामिल किया जाए। यह मामला केंद्र में गृह मंत्रालय में विचाराधीन है और गृह मंत्री जी ने इसको ब्रज भाषा के साथ में जोड़ने का जो गृह मंत्री जी का जो वक्तव्य था, तो मैं आपके माध्यम से केंद्र सरकार से आग्रह करूंगा कि राजस्थानी भाषा को 8वीं सूची में शामिल करके एक अलग से भाषा का दर्जा दिया जाए। ये आपके माध्यम से मैं केंद्र सरकार से आग्रह करूंगा। धन्यवाद। डीएनवी सेंथिल कुमार। वणकम चेयरपर्सन सर, दिस इज रिगार्डिंग द बैनिंग ऑफ ऑनलाइन गेम्स एंड ऑनलाइन गैम्बलिंग इन तमिलनाडु अलोन। ड्यू टू दिस ऑनलाइन गैम्बलिंग 42 persons have lost their lives. They have committed suicide because of losing money. Sir, the Tamil Nadu government legislation has introduced a bill and sent it to the governor for approval. But his assent has not been got for the past 4 months. Sir, in this very house, the minister through Ashwini Vaishnav had said that the gambling law lies within the state. That is, it is the entry 34 and 62 belongs to the state entity, and asked the parliament members to pressurize the state government to form laws. But the Tamil Nadu government has already formed a law. It has sent to the governor, but the governor has not given his assent. We would like to know why he has not given his assent. For 4 months it is pending. Sir, Shri also he had met persons representatives from the online gambling. Pashupatinath Singh ji. Sir, we would like to know what transcribed between them. Please. Sir, I'm just concluding, sir. I'll just conclude with sir, now there is a new this thing saying that it is a game of chance, game of intelligence and game request of this thing. Demand. 30 seconds, sir. Sir, in mythology they say that 5 persons were married to 1 woman, which itself is inhumane and which is against women's rights. Sir, if in, during... Sabhapati Mahoday, aapke prati aabhari hai ki aapne सेल के अल्प वेतन भोगी कर्मचारियों के समस्या को सदन में उठाने का अवसर दिया है। खुशी की बात है कि सेल कर्मचारियों का वेतन समझौता संपन्न हो गया और इससे कर्मचारियों में अपार खुशी है, लेकिन उनके 39 महीने के एरियर का भुगतान कई महीना पूर्व समझौता होने के बाद भी आज तक नहीं हो पाया है। अल्प वेतन भोगी कर्मचारियों के 39 महीने का एरियर से बेटी के शादियों में, बच्चों की पढ़ाई में, मर मकान बनाने में कई प्रकार के उनकी मदद हो सकती है। इसलिए सरकार से कहूंगा कि जो समझौता हुआ है उसके अनुसार 39 महीने का वेतन जल्द से जल्द
भुगतान कर दिया जाए। और सभापति एक मिनट सभापति महोदय, बहुत संवेदनशील मामला है, कोरोना में सैकड़ों कर्मचारी की मृत्यु हो गई, यह महामारी आया और उसके पूर्व कोई नियम कानून था नहीं। मृत कर्मचारियों के आश्रितों को नौकरी दी जाती है, लेकिन कोरोना से मृत्यु होने पर उनको नौकरी नहीं दी गई है। इसलिए सरकार से अनुरोध करूंगा कि नियम बनाकर और कोरोना से मृत कर्मचारियों के उनको भी नौकरी आश्रितों को दी जाए। Chairman, I request the government to take urgent steps to exclude Angel Valley and Pamba Valley of Erimeli Gram Panchayat, Kottayam district from Periyar Tiger Reserve. According to the recent notification issued as per the direction of the Honorable Supreme Court, these two wards of Erimeli Gram Panchayat come under buffer zone and are included in the Periyar Tiger Reserve. Before India's independence, the government of Tirukochi gave approval for using the land for cultivation under the Grow More Food Scheme to overcome food shortage of 1945. Therefore, people started cultivation and settlement in these places well before the declaration of the Wildlife Protection Act 1972. Pamba Valley was exempted from forest land. After that, 1968 itself, it was exempted from forest land. After that, the Periyar Tiger Reserve came into existence in 1978. In UDF government of Kerala led by Sri Umman Chandy granted Pattayam nearly 502 hectares of land to 1,200 households. At present, schools, several private and government institutions and worship places for different communities are functioning there. Most of the people live here are farmers who are started living there more than 70 years ago are under threat of evacuation because of declaration of forest land. Being a member of parliament, I request the government to take immediate steps to exclude Pamba Valley and Angel Valley of Erimeli Panchayat from the forest land and the tiger reserve at the earliest possible date. Dinesh Lal Yadav ji, bahut bahut dhanyawad sabhapati mahoday, jo aap ek pillar peedit sadasya ko mauka diye bolne ka, kyunki pillar peedit ji main us pillar ke piche meri seat hai, wo stambh hai, chaliye, और इसलिए मैं आपका ध्यान आकर्षित नहीं कर पाता हूं। पिलर पीड़ित, खंबा पीड़ित, चलिए चलिए आप बात रखिए, एक मिनट के जी जी मैं अपनी बात रख लूंगा एक मिनट जी। तो आपने मुझे बोलने का अवसर दिया, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं। और जैसे मैं पिलर पीड़ित हूं, वैसे ही मेरा जो लोकसभा क्षेत्र है आजमगढ़, वो भी पिलर ही पीड़ित था। इस वजह से सरकार का वहां ध्यान कभी पहुंचा ही नहीं। और अध्यक्ष जी, जैसे काशी विश्वनाथ का पर्यटन की दृष्टि से विकास हुआ, जैसे गोरखपुर धाम का विकास हुआ, वैसे ही भैरवनाथ धाम आजमगढ़ में है और उसका भी पर्यटन की दृष्टि से विकास होना चाहिए, जो नहीं हो पा रहा है। तो आजमगढ़ की देवतुल्य जनता ने पिलर ढा दिया है ताकि सरकार का ध्यान वहां पहुंचे। तो कृपया आपके माध्यम से मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि आजमगढ़ का भी विकास पर्यटन की दृष्टि से हो, क्योंकि वहां चंद्रमा ऋषि, दुर्वासा ऋषि, माता अनुसुईया के पुत्र उनके आश्रम है, जो नदियों के कटान से खत्म होने वाले हैं। तो कृपया उसका संपूर्ण विकास किया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद जी। My chairperson, sir, for allowing me to raise an important issue in this August house. Sir, Rani Velu Nachiyar, queen of Sivaganga, Tamil Nadu, born on January 3rd, 1730. An inspirational and iconic personality, was the first Indian queen who has actually waged war against the British East India Company. She was the queen who had actually rebelled and regained her kingdom 85 years even before Jhansi Rani and the first freedom struggle 1857 to 58. The Union Government of India honored her valor and spirit of freedom by releasing a commemorative stamp in 2008, and our beloved leader Talabadi M.K. Stalin also has ordered a tableau portraying the life and achievements of Queen Velu Nachiyar to be paraded in the length and breadth of Tamil Nadu during the Independence Day celebrations, and a dance drama comprising 62 theater artists were also performed during the Independence Day celebrations. Sir, the Indian Coast Guard ships they are named after brave women of substance and excellence from various fields. For example,
Rani Chittoor Chennamma, to name a few. But nothing has yet been named after Queen Velu Nachiyar, who is a versatile personality. She could speak 12 languages, sir, including Urdu, French and English, and was very well versatile in warfare, archery, martial arts. So I would like to request you, through you, the Union Government, as well as the Defence Minister, sir, to name one of the fast patrol vessels of the Indian Coast Guards, to name after Queen Rani Velu Nachiyar, of Queen of Sivaganga, Srimati sir. Reethi, thank Patel you very ji. Much. आपका आभार व्यक्त करती हूं सभापति महोदय. आपने मुझे आज फिर मध्य प्रदेश के सीधी संसदीय क्षेत्र के बेहद मार्मिक विषय को रखने का अवसर दिया है. सभापति महोदय, यूं तो मैं इस विषय को 3 से 4 बार लिखित रूप में और मौखिक रूप में दोनों ही तरह से मैं सदन के माध्यम से प्रस्तुत कर चुकी हूं अपने पर्यावरण मंत्रालय को, लेकिन आज मैं आपके माध्यम से फिर से मैं अपनी बात को वहां तक पहुंचाना चाहती हूं, क्योंकि बहुत संवेदनशील विषय है. मुझे चौथी बार इसलिए उठाना पड़ रहा है क्योंकि मेरे क्षेत्र की ये मांग है. सभापति महोदय, बाघ संरक्षण अधिनियम के तहत मेरे संसदीय क्षेत्र सीधी के विधानसभा धौनी के रूदा, भदौरा और मझगवा गांव में बाघ संरक्षण अधिनियम के तहत विस्थापन की प्रक्रिया जो है वो 21 जनवरी 2008 को लागू की गई थी, और उसके तहत हमारे तत्कालीन सरकार ने 13 अप्रैल 2017 को विस्थापन की घोषणा की. अध्यक्ष महोदय, तब से लेकर अब तक गांव में रहने वाला जो व्यक्ति है, चूंकि राशि इतनी कम है, मैं कई बार अपने केंद्र सरकार को आग्रह कर चुकी हूँ, फिर से मैं इसके माध्यम से आपके माध्यम से मैं अपना निवेदन पहुंचाना चाह रही हूँ. राशि इतनी कम है कि वो विस्थापित नहीं हो पा रहा है. अध्यक्ष महोदय, गांव का एक व्यक्ति जो गरीब होता है, जो किसान होता है, जब वो गांव में घर बनाता है, मैं सुनने का है अध्यक्ष महोदय, जब वो गांव में, एक मिनट की सीमा भी है, प्लीज. मैं क्षमा चाहती हूँ, मुझे मेरी बात को रखने का अवसर दें. जब वो गांव में अपना घर बनाता है अध्यक्ष महोदय, तो वो सिर्फ मिट्टी का उपयोग नहीं करता है, ना तो अपनी मेहनत का उपयोग करता है, वो उसमें अपनी संवेदना, अपनी भावना, अपने परिवार का प्यार और अपनी सोच और अपनी आशाएं उस कच्चे मकान में उपयोग करता है. अध्यक्ष महोदय, आपके माध्यम से मैं केंद्र सरकार से निवेदन करना चाहती हूं, माननीय मंत्री जी से निवेदन करना चाहती हूं कि हमारे केंद्र सरकार की तीनों महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ जो विस्थापन की प्रक्रिया के तहत उस गाँव में निवासरत है, चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, प्रधानमंत्री आवास योजना हो, चाहे सौभाग्य योजना हो, पूरे देश के कोने कोने में बिजली जगमगा रही है अध्यक्ष महोदय, लेकिन उस गांव तक बिजली नहीं पहुंच पा रही है. तो इसलिए मैं आपके माध्यम से आग्रह करना चाहती हूं, और लगातार सबसे संवेदन विषय इसलिए आया है यहां पर कि वहां पर जो उनके जीवन यापन का स्रोत है, जो उनके आय का स्रोत है, चाहे बकरी हो, चाहे गाय हो, चाहे भैंस हो, और खासकर मनुष्य तक जंगली मैं अपनी बात को समाप्त कर रही हूं, जंगली जानवरों के माध्यम से उस पर हमला किया जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है, जिससे सभी लोग उससे प्रभावित होते हैं. अध्यक्ष महोदय, आपके माध्यम से मैं कहना चाहती हूँ, आग्रह कर रही हूँ कि परिसंपत्तियों का मूल्यांकन तो ठीक तरह से हो ही, नियम के अनुसार तो केंद्र सरकार मुआवजा दे ही रही है, लेकिन संवेदनाओं के आधार पर उनके इस मुआवजे की राशि को बढ़ाने का प्रयास करें, जिससे उनका जीवन एक मिनट की मर्यादा का ध्यान रखें. धन्यवाद. मैं अगला नाम बोल दूंगा अन्यथा, प्लीज. थैंक यू सर. सर, थ्रू यू आई लाइक टू ड्रॉ द अटेंशन ऑफ दिस हाउस to an urgent matter under the Minister of Home Affairs, namely the Border Area Development Fund, the BADP. Sir, my Lok Sabha area, Krishnanagar, has 8 blocks in total. 4 blocks, Krishnanagar 1, Tehatta 1, Karimpur 2 and Chapra, fall under the border with Bangladesh. The Union Government, through its BADP program, used to give us substantial funds for development. However, for the past 3 years, these funds have not been coming, and we have just got the sanction for the 2021 financial year, sir. This is causing huge problems in the area, especially in these backward border districts. I would urge via you to the Minister of Home Affairs to please expedite the process of releasing funds and to give us the action plan for that year within that financial year. Thank you, sir. Kumar Singh ji. धन्यवाद सभापति महोदय. महोदय, मोदी सरकार गरीबों के लिए समर्पित सरकार है, और देश में बेघरों को
घर के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना चलती है, लेकिन इसमें दो समस्या है महोदय। नंबर वन, मेरे संसदीय क्षेत्र के गया या औरंगाबाद जिले या और भी जिले होंगे राज्य या देश में, जहां लाभुकों का नाम ऑटो रिजेक्ट में चला गया है, जिससे उनको प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा, उन गरीबों का घर नहीं बन पा रहा। नंबर टू, इस योजना में एक समस्या और है कि बहुतेरे ऐसे हजारों लाखों ऐसे जेन्युइन बेनिफिशरीज हैं जिनका नाम सर्वे के दौरान किसी न किसी कारणवश छूट गया, चाहे वो सर्वे एजेंसी की गलती से हुआ हो या कोई और कारण हो। तो ऐसे जो हजारों लाखों में लाभुक हैं जिनको इस महत्वाकांक्षी और गरीबों के कल्याण के लिए, भले के लिए जो योजना भारत सरकार चला रही है, उसका लाभ नहीं मिल पा रहा है, मेरा आपके माध्यम से, इस सदन के माध्यम से भारत सरकार से यह अनुरोध होगा कि उसका फिर से सर्वे कराया जाए और ऑटो रिजेक्ट में जिनका नाम चला गया है उस कमी को दूर किया जाए, दुरुस्त किया जाए, ताकि गरीबों को इस योजना का, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिल सके। धन्यवाद। माइक शुरू कीजिए। धन्यवाद सभापति जी। मैं श्री फतेहगढ़ साहब कंस्टिट्यूएंसी से, सर दो बहुत ज्यादा इशू अफेक्ट हो रहे ने, एक तो मनरेगा नहीं बहुत घट चल रहा और एक साढ़े ओवरब्रिज दी, रेलवे ओवरब्रिज दी दुराहे च बहुत प्रॉब्लम आई है। सर सिर्फ 15-20% काम कंप्लीट होया मनरेगा दे, 50% पैसा खर्च होया और जेड़ा मटीरियल पेमेंट का जेड़ा शेयर आ वो 80-90% पेंडिंग आ। बहुत मजदूर बार बार घेर के कहिंदे आ कि भाई की गल, केंद्र सरकार कम पैसे क्यों नहीं भेज रही हैगी। मैं केंद्र सरकार नूं बेनती करना चाहना कि ये काम मनरेगा का पैसा भेजो, ओदा मटीरियल पेमेंट भेजो, मजदूरां नूं मजदूरी मिले। सर दूसरी जड़ी प्रॉब्लम है मेरे हल्के दी, वो एक रोपड़ लुधियाना हाईवे आ, ओदे ते एक रेलवे ओवरब्रिज बनना बहुत सालों का पेंडिंग आ। पिछले साल इत्थे गडकरी साहब ने, ऑनरेबल गडकरी साहब ने खड़े होके कहा सी किसी भी रोड ते, नैशनल हाईवे, स्टेट हाईवे ते, किते रेलवे अंडर ब्रिज ओवर ब्रिज होवे वो असी बनवा के देंगे। मैं दोवां मंत्रालयां च बार बार जाके कहना कि दुराहे वाला ओवर ब्रिज मेरा बना दियो, उत्थे 5-5, 10-10 किलोमीटर की लाइन हर अद्धे घंटे बाद लग जाती है। श्रीमती रंजीता कोहली जी, बेनती करना चाहता सी। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आभार व्यक्त करती हूँ। मैं आपका ध्यान अपने संसदीय क्षेत्र भरतपुर की विधानसभा नदबई की ओर आकर्षित करना चाहती हूँ, जिसे शिक्षा के क्षेत्र में मिनी कोटा माना जाता है। महोदय, शिक्षा के क्षेत्र में छात्रों की परेशानियों को ध्यान में रखते हुए मैं सदन के माध्यम से आगरा अजमेर सुपरफास्ट ट्रेन संख्या 22988 को नदबई रेलवे स्टेशन पर ठहराव की मांग करती हूं। महोदय, इसके साथ ही मैं आपका ध्यान मेरे संसदीय क्षेत्र डीग रेलवे स्टेशन पर भी आकर्षित करना चाहती हूं, जहां पर दिल्ली मथुरा ईमीओ शटल रेलगाड़ी चलवाने के लिए 50 से भी ज्यादा दिनों से वहां पर धरना पर लोग बैठे हुए हैं, युवा धरना पर बैठे हुए हैं। मेरा आपसे अनुरोध है कि दिल्ली मथुरा ईमीओ शटल रेलगाड़ी डीग रेलवे स्टेशन से चलाया जाए, जिससे युवाओं एवं व्यापारियों को रोजगार में काफी लाभ मिले। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय। श्री के वेंकट रेड्डी जी। थैंक यू सर। दिस इज सब्जेक्ट रिगार्डिंग regional ring road to Hyderabad city northern part, request to exemption of land lack due to construction of ramps and tramlets at the junction point, sir. In this connection I am requesting to, through you sir, government of concerned minister, brought your
some small scale industries, retail outlets comes under the landlocked portion, sir, where the trumpeted are proposed at the junction in Bhuvanagiri headquarters, my conscience headquarters near Rayagiri village, sir. Further, by providing access from the existing state road to the landlocked portion with LVUP and VUP, wherever sufficient that is available at the template portion, this small scale industries, retail outlets may be utilized for public purpose. Further, it is to inform that a rice mill and other industries also affecting, sir. My request through you, sir, if immediate action attention is paid to the directions are issued to concerned officers of NHAI to exempt the above landlocked portion from the acquisition in the interest of livelihood of the local public, sir. Thank you very much. धन्यवाद सर. सर, इस सदन में सर कई नेता ऐसे हैं जिनका बैकग्राउंड या बेसिस सिनेमा इंडस्ट्री या टेलीविजन इंडस्ट्री से बिलोंग करता है. कई मंत्री भी हैं माननीय मंत्री जी. सर, मैं भी कलाकार हूं और हम हमेशा सर आम लोगों की तकलीफों के बारे में यहां पे बात करते हैं, आवाज उठाते हैं. आज सर पहली बार मैं कुछ सिनेमा के लोगों के बारे में कुछ बोलना चाहूंगा जो जूनियर आर्टिस्ट होते हैं, ग्रुप डांसर्स होते हैं, स्टंटमैन होते हैं. यहाँ पे सर कल्चर एंड टूरिज्म के मिनिस्टर्स भी हैं, ऑनरेबल एमओएस फाइनेंस भी हैं. सर, कलाकार के जो टेक्नीशियंस होते हैं सर, जूनियर आर्टिस्ट होते हैं, डांसर्स ग्रुप के होते हैं या स्टंटमैन होते हैं, ये सर साल में बहुत मुश्किल से 5-6 महीने के लिए काम पाते हैं और इन लोगों से ज्यादातर डेली वेजेस होते हैं सर. और कई कोविड के बाद सर ऐसा हुआ कि कई लोगों ने इस इंडस्ट्री को छोड़ भी दिया और अब गरीबी की जिंदगी जी रहे सर. दो वक्त की रोटी खाने के लिए भी इनके लिए बहुत मुश्किल हो गई है सर. ऐसा सिचुएशन भी मैंने देखा है जहां पर एक कलाकार अस्पताल में एडमिट हुए, चिकित्सा ठीक से सर कर नहीं पा रहे थे, मरने के बाद उनकी लाश को निकालने तक के पैसे नहीं थे उनके घर वालों के पास, जो जिसके लिए पॉलिटिशियंस को या बड़े लोगों को इंटरफेयर करना पड़ा, उनको निकालना पड़ा. सर, मैं कुछ 2-3 सुझाव देना चाहूंगा आपके माध्यम से सर केंद्र सरकार को. कल्चर एंड टूरिज्म मिनिस्टर एंड एमओएस फाइनेंस यहां पर भी मौजूद है, मेरा ख्याल से वो आपसे आपके माध्यम से मुझे सुन रहे हैं अभी. सर, अ बेनोवलेंट फंड मे बी क्रिएटेड फॉर प्रोवाइडिंग रिलीफ टू दीज आर्टिस्ट्स ड्यूरिंग डिस्ट्रेस और फाइनेंशियल क्राइसिस, पर्टिकुलरली सर मेडिकल इंश्योरेंस टू कवर ऑल द मेडिकल रिक्वायरमेंट्स, चीप रेंटल अकोमोडेशन टू ऑल दीज आर्टिस्ट और एक हाउसिंग बोर्ड की तरफ से एक स्कीम जिसके तहत इनको बहुत आसानी से घर मिल सके, और सर अ पेंशन स्कीम फॉर दीज आर्टिस्ट सो दैट दे कैन सर्वाइव वंस दे आर आउट ऑफ द जॉब और आर इनकैपेसिटेटेड ड्यू टू परमानेंट इंजरी व्हाइल ऑन वर्क और ड्यू टू मेडिकल रीजंस और ओल्ड एज. सर, एक थैंक यू जी, हो गया. क्या बोल रहे हैं भाई? क्यों अपील कर रहे हैं भाई? करिए, समाप्त कीजिए. मैं आपके माध्यम से इस सदन में हाथ जोड़कर विनती करना चाहूंगा केंद्र सरकार से कि हम कलाकार दुनिया को एंटरटेन करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन हमारी भी खुद की जिंदगी होती है, हमारा भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है हमारे परिवार के लिए, हमारे खुद के अपने लोगों की जिम्मेदारी लेने के लिए. सो आपको बहुत बहुत अनुरोध है कि ऐसे जूनियर आर्टिस्ट, ग्रुप डांसर, स्टंटमैन, फाइट मास्टर्स, इनकी जिम्मेदारी आप भी लें सर. आप करें. बहुत बहुत धन्यवाद. आप इस बात से भली भांति अवगत हैं कि झारखंड विकास के दृष्टिकोण से अभी भी बहुत पिछड़ा हुआ राज्य है और हमारे संसदीय क्षेत्र के दोनों जिले आकांक्षी जिलों की सूची में आते हैं और ये दोनों जिले आपके प्रदेश जहां से आप आते हैं उसकी सीमा पर स्थित हैं. दूसरी ओर बिहार की सीमा पर स्थित है और छत्तीसगढ़ की सीमा से उसकी सीमा जुड़ती है. यहाँ सबसे बड़ी समस्या पलायनवाद की है और आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी वहाँ पर किसी प्रकार की कोई फैक्ट्री नहीं खुली, कोई उद्योग धंधा नहीं लगा. तो इस समस्या के निजात के लिए आवश्यक है कि जो वहाँ पर जमीन की अनुपलब्धता है जिसके चलते फैक्ट्री नहीं लग रही है और ये जमीन की उपलब्धता, जमीन को इस तरह से उपलब्ध कराया जा सकता है कि आज जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के अंतर्गत जंगल और झाड़ को वहाँ के फॉरेस्ट एक्ट के प्रावधान में दिखा दिया गया है जिसके चलते फैक्ट्री स्टैब्लिश नहीं हो रही है, उसमें संशोधन की आवश्यकता है ताकि
जमीन की उपलब्धता हो सके और फैक्ट्री एस्टेब्लिश हो सके और वहाँ के रोजगार, वहाँ के नौजवानों को रोजगार मिल सके जी और उस राज्य का उत्थान हो सके, साथ साथ आर्थिक विकास हो सके। सर थैंक यू सर फॉर गेटिंग दिस अपॉर्चुनिटी। सर इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम इज द मोस्ट रेवोल्यूशनरी सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम इन अवर कंट्री। It was introduced by Honorable Prime Minister Indira Gandhi ji in 1975. Sir, I am raising the matter related with Anganwadi teachers and helpers. Sir, they are addressing the concerns related with the deficiencies of nutritional problems of newborn babies, pregnant ladies, children and the teenage girls. But they are not recognized as much concerned with related with their commitments and hard work to our nation. Sir, I am raising the matter. That means their wages should be increased. They should get the minimum wages and salaries, whichever applicable to other labor laws, other laborers and workers. Sir, as per the Salary Pay Commission 11th, the recommendation shows that the minimum salary for last grade servants is 23,700. It should be allotted for the Anganwadi teachers and 23,000 for Anganwadi helpers. Sir, they should get the ESI benefits, other pension benefits like provident fund, and also make sure about the gratuity benefits. In Kerala nowadays, they are getting 12,500. 4,500 is the central share. It should be increased up to 10,000 rupees. Thank you, sir. Shrimati Sangeeta Kumari Singh Dev. Sir, there is a Sir, there's a composite regional center in my constituencies, which has been in operation since 2015 under SV Nirtar Ulatpur Katak. This center was upgraded to CRC SRE in June 2018 with services ranging from academic to clinical. The center's objective is to provide both preventive and promotional aspects of rehabilitation for specially abled persons, sir. And the center has its own building of approximately 20,000 square feet over an area of 4.86 acres. However, 19 out of the 19 posts which are there, only 8 are filled up and 11 posts are still lying vacant after all these years, sir. And the parents of special needs children have drawn my attention to the fact that their children are suffering due to the absence of speech and occupational therapists. Sir, my request through you to the Honorable Minister of Social Justice and Empowerment is to kindly issue necessary directions for immediate filling up of posts, whether on a regular or contractual basis, so that the people of my constituency are benefited. Thank you very much, sir. Very good. I seek your indulgence to use your discretion. Please. Don't doubt about that. Sir. Chairman, sir. Through you, I'd like to bring to the notice of government a matter of urgent public importance related to my constituency. National Highway number 65 from Hyderabad to Vijayawada. Chali chali, Dhanush Kumar ji ko kaha tha. Kuch, Uttam Kumar ji. Chali chali, Shri Uttam Kumar ji. Chali, baad mein boliyega. National Highway number 65 from Hyderabad to Vijayawada connects the states of Telangana and Andhra Pradesh. This highway was expanded to 4 lanes several years back with GMR as a concessionaire. So now for several years, the expansion from 4 lane to 6 lane is pending, and the concessionaire GMR has gone to court due to several legal issues. I wish to request for the intervention of the government for the expansion of the 4-lane road from Hyderabad to Vijayawada NH65 to 6-lane. Both myself and the other member of parliament, Bhuvanagiri member of parliament, Mr. Venkat Reddy, have been repeatedly meeting the concerned honorable minister. I wish to request that the 6-laning of the work for which the land acquisition has already been completed be taken up immediately. Thank you. Sir.
धन्यवाद सभापति महोदय, आपने मुझे शून्यकाल में बोलने का अवसर दिया। मैं अपने लोकसभा क्षेत्र गुना से संबंधित एक महत्वपूर्ण मुद्दे को आज इस संसद में आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी के समक्ष रखना चाहूंगा। गुना से बीना और गुना से भोपाल तक चलने वाली पैसेंजर ट्रेन को कोरोना महामारी के समय बंद कर दिया गया था। इन ट्रेनों के बंद होने के कारण निकट के गांव स्कूल से कॉलेजों में पढ़ने वाले विद्यार्थी, गरीब मजदूर, किसान, छोटे और बड़े व्यापारी और नौकरी करने वाले कर्मचारियों को यात्रा में बहुत असुविधा हो रही है। इन ट्रेनों को इस क्षेत्र की लाइफलाइन कहा जाता था और कई ट्रेनों के स्टॉपेज भी बंद कर दिए गए हैं। मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से आग्रह करूंगा कि तत्काल गुना बीना जो वहां की लाइफलाइन है और गुना भोपाल को पुनः पूर्ण रूप से तत्काल प्रभाव से चालू किया जाए जो 2019 से बंद है। धन्यवाद। सर, आई राइज टू रेज अ मैटर रिलेटिंग टू हैंडलूम इंडस्ट्री। एज यू ऑल नो, हैंडलूम इंडस्ट्री प्लेज अ की रोल इन द इंडियन इकोनॉमी फॉर प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट टू रूरल पॉपुलेशन एंड टू ब्रिंग एंड इट ऑल्सो इज अ कैरियर ऑफ इंडियाज रिच कल्चरल हेरिटेज टू अदर कंट्रीज। In Odisha, it is an ancient industry which has been the primary source of income in rural and semi-urban areas for women and other economically disadvantaged people for centuries. This industry has a large capacity to absorb labor, which is essentially beneficial for Odisha, which has a labor surplus state or economy. Therefore, I urge upon the government to exempt the handloom sector from the goods and services tax because it is raising cost of the products of this industry, having an adverse impact on all those that depend on it for their livelihood, as well as place barriers on the expansion of the industry. Thank you, sir. Shri Dhanush Kumar ji. Thank you, Chairperson. எனது தொகுதி மக்களின் நீண்ட நாள் கோரிக்கையான திருநெல்வேலியிலிருந்து தென்காசி வழியாக பெங்களூர் செல்லும் ரயில்வே வழித்தடமும் ஏற்கனவே 2009 பட்ஜெட்டில் அறிவிக்கப்பட்டு இன்று வரை நடைமுறைப்படுத்தப்படாமல் இருக்கும் செங்கோட்டையிலிருந்து தென்காசி, கோயம்புத்தூர், திருப்பூர் வழியாக ஈரோடு செல்லும் ரயில் வழித்தடத்தையும், மேலும் தற்பொழுது பகுதி நேரமாக சென்று கொண்டிருக்கும் சிலம்பு எக்ஸ்பிரஸை வாரத்தின் 7 நாட்களை இயக்குவதற்கும், எங்களது தொகுதி மக்கள் அதிகமாக பயன்படுத்துகின்ற பொதிகை அதிவிரைவு ரயில் வண்டியில் ரயில் பெட்டிகளின் தரம் மிகவும் குறைவாக உள்ளது. அதேபோல் அதில் உள்ள கழிப்பறைகள் மக்கள் பயன்படுவதற்கு ஏற்றதாக இல்லை. அதை மாற்றுவதற்கு உடனடியாக நடவடிக்கை எடுக்குமாறு தங்களின் வாயிலாக ஒன்றிய அரசாங்கத்தை கேட்டுக்கொள்கிறேன். நன்றி. ஸ்ரீமதி அபராஜிதா சாரங்கிஜி. ஆதரணீய சபாபதி மகோதய, मैं उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती हूं और अपने संसदीय क्षेत्र के एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर आपके समक्ष खड़ी हूं। मेरे संसदीय क्षेत्र में जयदेव नामक एक विधानसभा है और उस विधानसभा में राज्य सरकार के सहयोग से बालू माफिया काम कर रहे हैं, बालू खनन का काम चल रहा है। जब अभियोग आया तो मैं गई, मैंने तहकीकात की और बात को सत्य पाया। उसके बाद मैंने लिखित अभियोग भी दिया है। इस वजह से, ये बालू खनन की वजह से इस विधानसभा में बैठिए, अनुमति जी बैठिए, अब बैठिए, अब बैठिए, नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। बैठिए अनुभव जी, बैठिए बैठिए प्लीज। जनजीवन प्रभावित, वो काम आपका नहीं है, वो काम आपका नहीं, बैठिए। लोगों का जनजीवन प्रभावित हो रहा है, रोड ब्रिज टूटने के कगार पर है और इस वजह से मैं आपके माध्यम से पर्यावरण मंत्रालय, भारत सरकार और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को अनुरोध करना चाहूंगी कि एक टीम भेजे, अनुसंधान करें और राज्य सरकार के बाली माफिया के विरुद्ध कार्रवाई ग्रहण करें और मैंने लिखित अभियोग भी दिया है। धन्यवाद। धन्यवाद सभापति महोदय। महोदय, मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी का ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ। मेरे संसदीय क्षेत्र गोपालगंज
थावे से दिल्ली या किसी अन्य महानगरों के लिए कोई भी ट्रेन नहीं है महोदय। मैंने कई बार सदन में नियम 377 के तहत शून्यकाल में तथा माननीय मंत्री जी से मिलकर भी इस मुद्दे को रखा। अतः महोदय, मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से आग्रह करता हूं कि गोपालगंज थावे से दिल्ली के लिए कोई सीधी ट्रेन जल्द से जल्द दी जाए, या एक ट्रेन एसी एक्सप्रेस जो चलती है अरुणाचल प्रदेश से दिल्ली तक, उसको डाइवर्ट करके महोदय छपरा से गोपालगंज थावे गोरखपुर होते हुए दिल्ली तक लाई जाए, ताकि हमारे क्षेत्र संसदीय क्षेत्र के भी लोगों को इसका फायदा मिले। धन्यवाद सभापति महोदय। राजू बिष्टा जी। स्पीकर साहब ने धन्यवाद सर, बड़ा इम्पोर्टेंट विषय आपके समक्ष रखना चाह रहा हूँ। सर, मैं इस समय दार्जिलिंग तराई और डुअर्स की बात करना चाह रहा हूँ। सर, आज़ादी के बाद जो है हमारे क्षेत्र के लोगों के साथ हमेशा अन्याय और अत्याचार होता रहा। 1861 में नॉन रेगुलेटेड एरिया, फिर रेगुलेटेड एरिया, फिर 1870 से 74 तक नॉन रेगुलेटेड एरिया, शेड्यूल डिस्ट्रिक्ट, बैकवर्ड ट्रैक, पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया होते होते आकर के 56 में जो है एब्जॉर्ब एरिया लॉस के अंतर्गत जो है ये पश्चिम बंगाल का हिस्सा बना। तब से जो है अत्याचार, अन्याय और भेदभाव होता रहा है। क्षेत्र में लोकतंत्र गायब है। 16 साल से पंचायत के चुनाव नहीं हुए। भारत के संविधान ने जो 243M के अंतर्गत जो है हिल काउंसिल को मान्यता दी, हिल काउंसिल के बजाय जो है वहां पे जीटीए का शासन चल रहा है। घुसपैठी भारी मात्रा में आ चुके हैं। हम लोग, हमारे अपने लोग अल्पसंख्यक हो रहे हैं, हमारा अधिकार कोई और ले जा रहा है। और जब भी हम अधिकार की बात करते हैं हमें पीटा जाता है, हमारे लोग शहीद होते हैं। मैं भारत सरकार से निवेदन करता हूं सर, बहुत ही इम्पोर्टेंट है सर, कि स्थायी राजनीतिक समाधान हो, लोगों की भावनाओं के अंतर्गत हो और भारत के संविधान से हो, और जो गोरखा है उनका आइडेंटिटी क्राइसिस समाप्त हो, राष्ट्रीय हित में हो और राष्ट्रीय सुरक्षा के हित में हो। अंत में सर, टीएमसी ने अभी हाल ही में असेंबली में जो एक रेजुलेशन लेकर के आया है कि अलग राज्य नहीं बनना चाहिए। मुझे लगता है ये सर अधिकार जो है भारत सरकार का है, और आर्टिकल 2 और 3 हमारे लोगों को अपनी बात रखने का स्वतंत्र जो है अधिकार देता है। टीएमसी संविधान से बड़ा नहीं हो सकता। ममता बनर्जी टीएमसी से बड़ी नहीं हो सकती। मैं इसका घोर विरोध करता हूं। समय को बढ़ाते हैं, फिर प्राइवेट मेंबर बिजनेस लेंगे। ठीक है जी। जी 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 जी। माननीय सभापति महोदय, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे संसदीय क्षेत्र विदिशा के अंतर्गत रेलवे स्टेशन सांची है, जो ऐतिहासिक दृष्टि से बौद्ध धर्म का प्रमुख स्थल है। यहाँ पर बौद्ध धर्म के अन्यायी देश विदेश से आते हैं, इसलिए सांची रेलवे स्टेशन पर विंध्याचल एक्सप्रेस ट्रेन संख्या 11271 11272 का स्टॉपेज करने की मांग है। इसी प्रकार मेरे क्षेत्र के गंजवासुदा शहर में प्रयागराज ट्रेन संख्या 14115 14116 का स्टॉपेज ना होने से यहाँ के निवासियों को धार्मिक कार्य हेतु प्रयागराज जाने में असुविधा हो रही है। अतः रेलवे, आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री से अनुरोध है कि सांची रेलवे स्टेशन पर विंध्याचल एक्सप्रेस ट्रेन संख्या 11271 11272 कोरोना काल के पूर्व परिचालन में चल रही ट्रेन का स्टॉपेज यथावत रखने का अनुरोध है, एवं गंजवासोदा रेलवे स्टेशन पर प्रयागराज ट्रेन संख्या 14115 14116 का स्टॉपेज कराने का अनुरोध है। धन्यवाद। धन्यवाद सभापति महोदय। मैं प्याज, कपास और सोयाबीन के बड़ी मात्रा में दाम गिरने के कारण जो प्याज, कपास और सोयाबीन उत्पादक किसान हैं, उनकी दिक्कतों के बारे में सरकार का ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूं। अध्यक्ष महोदय, मेरा संसदीय क्षेत्र आकांक्षी जिलों में आता है। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा किसानों की आत्महत्या अगर कहीं पे होती है तो वो मेरा संसदीय क्षेत्र धाराशिव लोकसभा मतदार संघ है। अध्यक्ष महोदय, प्याज के निर्यात के को बंदी करने के कारण और प्याज को जीवनावश्यक वस्तु में लाने के कारण प्याज के दाम गिरे हैं। मेरी आपके माध्यम से सरकार से विनंती है कि ये निर्यात की बंदी हटाई जाए और जीवनावश्यक वस्तुओं में से प्याज को निकाला जाए। उसी प्रकार सोयाबीन और कपास के बारे में भी मेरी विनंती है कि सर, आयात शुल्क को सोयाबीन के कम किया गया है,
कम किया गया है, उसके कारण सोयाबीन और कपास के दामों में भी बहुत भारी मात्रा में गिरावट आई है। आपके माध्यम से सरकार से मेरा निवेदन है कि सोयाबीन के आयात के लिए जो आयात शुल्क को जो बढ़ाया गया है उसे कम किया जाए और सोयाबीन और कपास का दाम नियंत्रित और श्री विवेक नारायण शेजवलकर जी। अध्यक्ष महोदय, सदन में मेरे क्षेत्र का महत्वपूर्ण मुद्दा उठाने हेतु अनुमति देने के लिए आपका हार्दिक धन्यवाद। मेरे ग्वालियर लोकसभा क्षेत्र की विधानसभा करेरा के अंतर्गत आने वाले नरवर शहर का अपना एक वैभवशाली इतिहास रहा है। महाभारत में भी नरवर का उल्लेख निषद नगर नाम से मिलता है। इसमें राजा नल एवं दमयंती की प्रेम कथा का वर्णन है। ढोला मारू प्रेम प्रसंग का भी नरवर के इतिहास से संबंध है। नरवर का केला इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यहाँ पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। नरवर को ऐतिहासिक धार्मिक प्राकृतिक सुंदरता का संगम कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। जहाँ प्राकृतिक सुंदरता तो है ही, लोहड़ी माता का प्रसिद्ध मंदिर है जहाँ लाखों की तादाद में प्रतिवर्ष श्रद्धालुओं का आवागमन रहता है। यहाँ पर तीन विशाल डैम मोहनी सागर, अटल सागर एवं हरसी हैं। धार्मिक दृष्टि से देखा जाए तो यह प्राचीन 14 महादेव मंदिर, जैन समाज की आस्था का केंद्र उर्वा मंदिर व मंदिर टपकेश्वर धाम भी है। धार्मिक व ऐतिहासिक महत्व वाले नरवर को देश के पर्यटन मानचित्र पर लाने एवं इसे अधिक आकर्षक एवं सुविधायुक्त बनाने हेतु वहाँ पहाड़ी पर स्थित लोहड़ी माता मंदिर पर मंदिर तक रोपवे निर्माण की आवश्यकता है। आपके माध्यम से सरकार से अनुरोध है इस हेतु पहल करें। धन्यवाद। कुमार जी, के जय कुमार जी। ऑनरेबल स्पीकर साहब, थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटी। आई रेज टू ड्रॉ द अटेंशन ऑफ द सरफेस ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर रिगार्डिंग द फंक्शनिंग ऑफ द टोल गेट्स इन द कंट्री एज अ होल एंड इन पर्टिकुलर इन माई कॉन्स्टिट्युएंसी। द टोल गेट्स आर कलेक्टिंग हायर चार्जेस देन द प्रिस्क्राइब्ड एंड बिकॉज ऑफ दिस lot of scuffling is going on at the toll gates between the drivers and the toll gate employees. And apart from that, the toll gates are delaying the passing of the vehicles because of the less number of staffs are employed over there. Apart from that, the toll gates, they allow the vehicles to be parked unauthorizedly that again stop the vehicles movement freely. Apart from this, toll gate employees are exceeding in their behavior, particularly when the VIP vehicles are passing through, and this is to be taken note of by the concerned ministry. And apart from this, sir, some are functioning after the expiry of their lease period, and this is not proper. I request that through you, the Honorable Minister for Surface Transport, to take necessary action on these aspects. Thank you very much. Shrimati Sangeeta Azad ji. बहुत धन्यवाद सर, जो आपने मुझे इस लोक महत्वपूर्ण विषय पर बोलने का अवसर दिया। सर, राजकीय अंबेडकर छात्रावास जो माधबरगंज आजमगढ़ में है, वहाँ रहने वाले छात्रों को एक पक्षीय गलत तरीके से आदेशित कराकर पुलिस बल के द्वारा जबरदस्ती खाली करा दिया गया। सर, हॉस्टल में रहने वाले बच्चों को समय भी नहीं दिया गया कि वो अपने सामान को इकट्ठा करके उसको खाली करा सके। सर, भू माफियाओं द्वारा इसको जबरदस्ती खाली कराया गया है, जो कि सरकारी 3 एकड़ की जमीन भू माफियाओं ने जबरदस्ती अपने कब्जे में करके लिए गलत आदेश कराकर। मेरी सरकार से मांग है कि सरकार इसमें हस्तक्षेप करे और जल्द से जल्द SC ST OBC और EWS के छात्रों को हॉस्टल बनाकर उनके रहने की व्यवस्था करें। अभी सर आजमगढ़ मंडल है और मंडल में अभी हाल में ही एक महाराजा सुहेलदेव विश्वविद्यालय का संचालन हुआ है, जिसका चलते कई जिलों के छात्र यहाँ पठन पाठन करने के लिए आते हैं। मेरी सरकार से मांग है कि उक्त जमीन को भू माफियाओं के हाथ से लेकर सरकार उस पर हॉस्टल बनाकर SC ST OBC छात्रों को रहने की व्यवस्था करे। बहुत बहुत धन्यवाद। सुधाकर जी। जी अध्यक्ष महोदय, लातूर जिले के सोयाबीन किसानों को खरीफ 2022 सीजन के दौरान बुआई के समय घोंघे के प्रकोप से भारी बारिश तथा उसके पश्चात बेमौसम बारिश के कारण भारी नुकसान हुआ है। ये पाया गया है कि बीमा कंपनी द्वारा पारदर्शी तरीके से किसानों को कोई फसल के नुकसान के लिए क्षतिपूर्ति का भुगतान नहीं किया जा रहा है। अधिकांश किसानों को उनकी फसल के अनुसार के लिए
अभी तक मुआवजा नहीं मिला है। यही नहीं, अभी तक किसानों को 2021-22 का दावे पर पूरी तरह भुगतान नहीं किया गया है। लातूर जिले में सोयाबीन किसानों के मामले में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन में कतिपय प्रक्रियागत खामियां पाई गई है। इस प्रक्रिया में पारदर्शिता लाई जानी चाहिए तथा किसानों की मदद से के लिए बीमा कंपनियों को अपनी नीतियों में आवश्यक बदलाव करना चाहिए। अतः इस सम्माननीय सदन के माध्यम से मेरा सरकार से अनुरोध है कि साल 2023 की बीमा योजना को लागू करने से पहले बीमा नीति में आवश्यक बदलाव पर विचार करने के हेतु एक समिति का गठन किया जाना चाहिए, जिसमें फसल बीमा से संबंधित अधिकारियों के अलावा हमारे जिले के विशेषज्ञ किसान शामिल हो तथा उसकी सिफारिश के अनुरूप फसल बीमा नीति में जरूरी बदलाव किया जाए। धन्यवाद। सभापति महोदय, आपने मुझे शून्यकाल पहर में मुझे बोलने का समय दिया, मैं आपका आभार प्रकट करना चाहता हूँ। महोदय, देश के गरीब लाचार बेबस लोगों की आवाज बनने वाले मानवर श्री काशीराम जी, जिन्होंने आजाद भारत में समतामूलक समाज की स्थापना करने हेतु अपने जीवन को बहुजन समाज के हितों की रक्षा करने के लिए कुर्बान कर दिया। उनके इस बहुजन समाज को उत्थान के लिए किए गए कार्यों के लिए कई बार हमारी पार्टी के मुखिया व राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय बहन कुमारी महती जी ने भी मानव श्री काशीराम साहब को भारत रत्न देने की मांग कर चुकी हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में मैं भी मानव साहब श्री काशीराम जी को भारत सरकार से भारत रत्न देने की मांग करता हूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। श्री मुकेश राजपूत जी। धन्यवाद सभापति महोदय, आपने शून्यकाल पे बोलने का अवसर दिया। महोदय, मैं सबसे पहले भारत सरकार के माननीय राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्री एवं परिवहन मंत्री जी परम आदरणीय नितिन गडकरी जी का आभार व्यक्त करता हूं। साथ में यशस्वी देश के प्रधानमंत्री का भी आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने हमारे यहां फर्रुखाबाद बेवर से लेके पीलीभीत तक 730C राष्ट्रीय मार्ग स्वीकृत किया, और स्वीकृत ही नहीं, उसका टेंडर करके काम भी शुरू हो गया। महोदय, इस पर मैं चाहता हूं कि तीन पहले बहुत जर्जर पुल बने हुए हैं। एक हमारा गंगा नदी पर जर्जर पुल बना हुआ, दूसरा हमारा राम गंगा नदी पर भी और काली नदी पुल पर भी। तीन नदियों पर जो पुल हैं वो जर्जर है, वो छोटे हैं। अब ये राष्ट्रीय राजमार्ग हो गया तो इसे नए पुल की आवश्यकता है। दूसरा, महोदय, आपके माध्यम से माननीय कृषि मंत्री जी से एक छोटा सा और अनुरोध है कि फर्रुखाबाद जनपद और उत्तर प्रदेश के में देश का सबसे ज्यादा आलू पैदा होता है, और आलू का किसान इस समय सबसे ज्यादा परेशान है, क्योंकि 300 रुपये क्विंटल, 500 और 150 रुपये कट्टी आलू बिक रहा है। इसलिए उत्तर प्रदेश का आलू उत्पादक किसान बहुत परेशान है। माननीय, हम अपने कृषि मंत्री जी से आपके माध्यम से अनुरोध करते हैं कि आलू के किसानों का उद्धार करने के लिए आलू का कहीं निर्यात कराने का खर्च करें। अब ये आपने दो मंत्रालयों से संबंधित मांग रख दी है, अलग अलग मंत्रालयों से, थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। जीरो आवर कहाँ जाएगा जी? श्री स्वागत राय जी। सर, ऑन दिस लास्ट डे ऑफ दिस सेशन I again repeat my demand for releasing the funds of Mahatma Gandhi NREGS to West Bengal. 7,300 crores are still due from the central government in West Bengal. And without this money, you can imagine the poorest of the poor, the daily labor, they are suffering like anything. I made a plea here. We met the rural development minister. Our panchayat minister met him. But the finance minister has been cruel to deny us this money on the ground of some technical certificate from the AG. Total due of West Bengal from the center is over 1 lakh crores. Sir, with your blessings, I again demand from the finance minister to give up our cruelty and release this fund for the poorest of poor. 7,300 crores should be immediately released to West Bengal on account of MGNREGA. आपका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ।
आपने मेरे लोकसभा क्षेत्र बैतूल हरदा हरसूद के लोकहित के विषय पर बोलने का अवसर प्रदान किया है। महोदय, मेरे जनजाति बहुल बैतूल जिले में कोयला प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। पाताखेड़ा सारनी क्षेत्र सतपुड़ा की सुरम्य वादियों में स्थित है। इस क्षेत्र में समूचे देश से कामगार काम करते हैं। दो खदाने नवीन खुदाई के लिए दीर्घावधि से प्रस्तावित है। क्षेत्र सनय सनय उजड़ रहा है। कामगारों एवं क्षेत्र की जनता ने अनेक बार धरना प्रदर्शन एवं ज्ञापनों के माध्यम से कोयला मंत्रालय का ध्यानाकर्षण किया है। मैं आपके माध्यम से केंद्रीय कोयला मंत्री जी से प्रार्थना करता हूं कि इस दिशा में ठोस पहल कर नवीन खदानों के शीघ्र उत्खनन हेतु प्रयास करें, ऐसी आशा अपेक्षा और प्रार्थना। श्री विद्युत वरण बैतो जी। सभापति महोदय, मैं झारखंड राज्य के पूर्वी सिंहभूम जिला के अंतर्गत धलबंगोड़ एयरपोर्ट निर्माण के लिए दिनांक 24/1/2019 को भूमि पूजन संपन्न हो चुका था। इस एयरपोर्ट का निर्माण विकास के लिए केंद्र सरकार द्वारा स्वीकृति दी गई है। ये लगभग 100 करोड़ रुपया आवंटन किया गया। धलबंगोड़ एयरपोर्ट निर्माण 3 पूर्व राज्य झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है। उल्लेखनीय कि एयरपोर्ट तीनों राज्य के 3 बड़े औद्योगिक क्षेत्र विकास की एक नई दिशा मिलेगा। झारखंड जमशेदपुर आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र, पश्चिम बंगाल के पुरुलिया एवं खड़गपुर औद्योगिक क्षेत्र, उड़ीसा के बालेश्वर औद्योगिक क्षेत्रों को प्रस्तावित एयरपोर्ट का मात्र 50 से 100 किलोमीटर के भीतर स्थित है। इस एयरपोर्ट के लिए अब तक झारखंड राज्य के वन एवं पर्यावरण विभाग द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया AAI की नई प्रदान किया गया एवं नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा संबंधित प्रस्ताव झारखंड राज्य सरकार द्वारा नहीं भेजा गया। मैं गत 4/3/2022 झारखंड राज्य के माननीय मुख्यमंत्री से मुलाकात की। धलबंगोड़ एयरपोर्ट का निर्माण में आ रहे अड़चनों का दूर करने के संबंध में एक ज्ञापन समर्पित किया एवं इस संबंध में वार्ता की थी कि उन्होंने इस संबंध में सकारात्मक सहयोग आश्वासन दिए थे, परंतु वर्तमान राज्य सरकार के उदासीनता कारण ये योजना अभी तक लंबित है। अतः इस संबंध में माननीय आपके माध्यम से मैं सरकार से मांग करता हूं कि स्टेट गवर्नमेंट से बात करके समस्या का तुरंत श्री राजकुमार चाहर जी कृपा करें। धन्यवाद। श्री विनोद सोनकर जी। श्री फजलुर रहमान जी। शुक्रिया सभापति जी। हमारी मौजूदा सरकार का जो सबसे चर्चित नारा है, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास, मुझे ऐसा लगता है कि माइनॉरिटीज के लोगों को इसका फायदा कम मिल रहा है। मिसाल के तौर पे जो पिछली मर्तबा जो बजट आया उसमें 38% फंड्स कम कर दिया गया। इसी तरीके से मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप की जो स्कीम थी उसको बंद कर दिया गया। हालांकि हमारे मंत्री महोदय ने कहा था कि ये जारी है, लेकिन स्टूडेंट्स को वो पैसा नहीं मिल रहा है। इसी तरीके से हमारे UPSC के एग्जाम के सिलसिले में जो सहायता माइनॉरिटीज के बच्चों को मिला करती थी वो स्कीम भी बंद कर दी गई है। इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इन तमाम स्कीमों को जारी करने का आदेश पारित करें। धन्यवाद। श्री रविंद्र कुशवाहा जी पूछवा लीजिए। धन्यवाद सभापति जी। मैं राष्ट्रीय जल जीवन के बारे में बोलना चाहता हूं। हमारे उत्तर प्रदेश में माननीय प्रधानमंत्री जी के हर घर नल के द्वारा जल पहुंचाने का महत्वाकांक्षी योजना चल रही है और इसमें उत्तर प्रदेश में बहुत तेजी से काम हो रहे हैं। लेकिन हम आपके माध्यम से कहना चाहते हैं कि तमाम नगर पंचायतों में और ग्राम पंचायतों में पानी की टंकियां बन रही हैं। हर घर तक नल के द्वारा जल पहुंचाने के लिए पाइपलाइन डाली जा रही है। तमाम काम पूरे हो जा रहे हैं, पानी की टंकियां बन जा रही हैं, लेकिन बनने के बाद इन टंकियों को चलाने का जिम्मा नगर पंचायत और ग्राम पंचायत को हैंडओवर कर दिया जाता है। क्योंकि नगर पंचायत और ग्राम पंचायत के पास इन पानी टंकियों के संचालन के लिए कोई अपना टेक्निकल स्टाफ नहीं है, जिसके कारण ये पानी की टंकियां बंद करके जिस
उद्देश्य के लिए कि लोगों तक पानी पहुंचे वो योजना सफल नहीं हो पा रही है। और मैं व्यक्तिगत अपना कारण भी कहना चाहता हूं, इसी सदन में मेरे पिताजी 4 बार सांसद थे, वो माननीय सभापति जी, और हमारे घर के जट सामने पानी की टंकी आज 20 साल से बनी है, लेकिन एक बूंद पानी आज तक उस पानी की टंकी से सप्लाई नहीं हुआ। इसलिए हमारी ये व्यक्तिगत पीड़ा है। हम दूसरी बार सांसद हैं, मेरे पिताजी 4 बार सांसद थे, लेकिन हम अपने ही घर के सामने की पानी की टंकी को चालू नहीं करा पा रहे हैं। हम जिले के दिशा कमेटी के अध्यक्ष भी हैं, बहुत बार कहने के बाद भी ये काम नहीं हो रहा है। इसलिए सदन के माध्यम से मैं ये बात कहना चाहता हूं कि ये नगर पंचायत और ग्राम पंचायत में जो पानी की टंकियां बन रही हैं, उनको चलाने के लिए टेक्निकल स्टाफ की भर्ती किया जाए, और नहीं तो जिस योजना को लेकर प्रधानमंत्री जी श्री आसामिन पांडे जी, वो काम पूरा नहीं हो पा रहा है। धन्यवाद। बहुत आभारी हूं सम्माननीय सभापति महोदय। मैं छत्तीसगढ़ की चिंता और वहां की समस्या को रखने के लिए उपस्थित हुआ हूं। महोदय, छत्तीसगढ़ में जो बस्तर संभाग है वो वनों से पर्वतों से आच्छादित है, वो वीर गुंडाधुर की धरती है जहां भूमकाल का उन्होंने विद्रोह की अंग्रेजों के विरोध में शुरुआत किया था, और वहीं धर्मात्मा राजा प्रवीर चंद भंजदेव ने अपनी आहुति दी थी। ऐसे उस बस्तर में आज ऐसा लगता है कि छत्तीसगढ़ में, केवल बस्तर में नहीं, लोकतंत्र समाप्त हो रहा है और वहां लहू तंत्र की शुरुआत हो रही है। और जिस प्रकार से वहां अभी विगत दिनों माननीय नड्डा जी के प्रवास के पहले 3 हत्याएं हुई, और जैसे ही गए उसके बाद फिर 2 घंटे में हत्याएं हुई, ये इसमें कहीं ना कहीं राजनीतिक षड्यंत्र की बू आती है। और माध्यम बना करके आज ये आवश्यकता है कि हमारा जो बुधुराम कटाम नीलकंठ, आज हमारा सागर साहू जो अपनी आहुति दे दिया उस क्षेत्र के लिए, निष्पक्ष जांच की जाए, स्वतंत्र एजेंसी से जांच की जाए। और जो नारायणपुर में रूप साय सलाम को जो अंदर किया गया है उनके साथ 25 लोगों को, उनको रिहा किया जाए, धर्मांतरण बंद की जाए, स्वतंत्र एजेंसी से जांच कराया जाए। श्रीमती संजय राव जी। सभापति महोदय जी, आपने मुझे बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बोलने का अवसर दिया। लोकसभा के भिंड जिले में गोद विधानसभा क्षेत्र का औद्योगिक क्षेत्र मालनपुर में बहुत सारी औद्योगिक कंपनियां आज दिनांक में बंद हो चुकी हैं। महोदय, ऐसी स्थिति में बंद हुई कंपनियों की भूमि को हमारे भिंड जिले के होनहार नए युवा उद्यमियों को रोजगार हेतु बंद उद्योगों की जमीन का आवंटन किया जाए, जिससे लोकसभा के युवा उद्यमी उस जमीन पर रोजगार करने का उनको अवसर मिले और युवा उद्यमी बनकर औद्योगिक क्षेत्र में अपना नाम रोशन कर सके। बहुत बहुत धन्यवाद सभापति महोदय जी। नहीं, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सर। मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू फॉर द टाइम यू ग्रांटेड मी। नहीं होते नहीं है। आई वांट टू रेज अ पॉइंट फॉर द होम मिनिस्ट्री टू कंसिडर। इन दिस कोल्ड विंटर, व्हाइल द टेम्परेचर्स आर गोइंग माइनस इन द सिटी ऑफ श्रीनगर, लॉट ऑफ डिमोलिशन इज टेकिंग प्लेस। मेनी पीपल आर हैव टू लीव देयर होम्स। आई विल रिक्वेस्ट द होम मिनिस्ट्री टू काइंडली look into this and stop this, what is happening there, so that this can be considered, as many colonies have been regularized in Delhi over the years. This may be considered so that these people who have to leave their homes in this cold winter, it is stopped. Thank you, sir. Thank you, Chairman, sir. Sir, main Biznupur se aati hu, to Devadidev Sadeshwar Baba aur Maa Sharda ka aashirwad se, और रेल मंत्री के सहयोग से हमको मोइनापुर टू कामारपुकुर जो रेल लाइन है, नया रेल लाइन है, वहां पे 101 करोड़ रुपया सैंक्शन हुआ है और मोसाग्राम लाइन भी काम शुरू हुआ है। मेरा तीनों प्रोजेक्ट में 2 प्रोजेक्ट का काम शुरू हुआ है, लेकिन मेरा रेल मंत्री जी से मेरा मिनती है, जितने बार मुलाकात होते हैं, जितना बार लेटर देता हूं, हावड़ा चक्रधरपुर जो ट्रेन है उनका स्टॉपेज के लिए मैं बार बार बोल रहा हूं, जो जाओ ट्रेन में मां सरदा हमारा बिष्णुपुर में आते थे और जयरामपाड़ी जाते थे, वो ट्रेन का स्टॉपेज हमारा चाहिए। ये मेरा मिनती है आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद साहब।
आपने बोलने का मौका दिया, इस देश के, पूरे देश के और खास करके पश्चिम उत्तर प्रदेश के गन्ना किसान बहुत परेशान है, और पिछले 8 साल में केवल 2 बार, एक बार 25 रुपए, एक बार 10 रुपए रेट बढ़ा है, जबकि अगर 8-9 साल की महंगाई को जोड़ें तो करीब 85-90% होती है, तो केवल मात्र 35 रुपए बढ़ा है, और जो 300 रुपए के करीब बढ़ना चाहिए था, और आज मैं आपसे मांग करता हूं कि कम से कम 150 रुपए गन्ने का, आपके द्वारा मांग करता हूं 150 रुपए गन्ने का रेट बढ़ाया जाए। और सब पहली चीज एक ऐसी है देश में कि जिसकी पिछले 3 महीनों से सप्लाई तो चालू है पर रेट अभी निश्चित नहीं है, तो मैं आपके माध्यम से मांग करता हूं कि उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार गन्ने का रेट जल्दी डिसाइड करे और कम से कम 150 रुपए बढ़ाए। धन्यवाद साहब। धन्यवाद सभापति महोदय। मैं आपके माध्यम से सड़क एवं परिवहन मंत्रालय का ध्यान आकर्षित कराना चाहता हूं। मेरे संसदीय क्षेत्र में जबलपुर जयपुर हाईवे जो है वो नरसिंहपुर रायसेन जिले से होकर गुजरता है। मेरा आपके माध्यम से मंत्रालय से आग्रह है कि चाहे नरसिंहपुर जिला हो या रायसेन जिला, रायसेन जिले में उदयपुरा है, खरगोन है, बरेली है, यहाँ बाईपास तैयार हुए हैं लेकिन अंदर के जो मार्ग हैं वो खराब डले, या तो उनका काम चालू नहीं हुआ या हुआ है तो बहुत धीमी गति से चल रहा है। मेरा पहले भी मैं आग्रह कर चुका हूँ, मेरा पुनः मंत्रालय से आग्रह है कि इन मार्गों को शीघ्र बनाया जाए जिससे लोगों को जो खराब मार्ग हैं शहरों के उन पर चलने में उनकी सुविधा हो सके। साथ ही मैं आग्रह करना चाहता हूँ कि संसदीय क्षेत्र का एक लौता स्टेट हाईवे है जिसपे ट्रैफिक बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, करेली गाडरवारा पिपरिया नर्मदापुरम होते हुए सिवनी बानापुरा जाता है, उस पर ट्रैफिक के मान से, आवागमन की दृष्टि से, मतलब बड़े गाड़ियों के मान से, दूसरा जो शहर उसमें है जिनकी आबादी बहुत ज्यादा है, उस स्टेट हाईवे को नेशनल हाईवे में परिवर्तित करने के लिए माननीय मंत्री जी पहले घोषणा कर चुके हैं। मेरा आपके माध्यम से आग्रह है कि उसे शीघ्र नेशनल हाईवे में परिवर्तित करके जिससे एक बेहतर आवागमन के लिए मार्ग तैयार हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। மாண்புமிகு அவைத் தலைவருக்கு வணக்கம். இந்திய அளவில் நவரத்னா தகுதி பெற்ற பொதுத்துறை நிறுவனங்களில் ஒன்று என்எல்சி இந்தியா லிமிடெட். எனது தொகுதியில் இயங்கி வருகிற இந்த நிறுவனம் ஆண்டுக்கு 1000 கோடிக்கு மேலான லாபத்தை ஈட்டி வருகிறது. ஏற்கனவே இந்த நிறுவனத்திற்காக நிலங்களை கொடுத்தவர்கள், குடியிருப்பை தந்தவர்கள், வாழ்வாதாரத்தை இழந்தவர்கள் இன்னும் வேலை கேட்டு நிதி இழப்பீடு கேட்டு போராடி வருகின்றனர். இந்த நிலையில் சுரங்கப்பணிகளை மேலும் விரிவாக்கம் செய்வதற்கான வேலைகளில் என்எல்சி நிர்வாகம் ஈடுபட்டு வருகிறது. 100க்கணக்கான கிராமங்கள் இதனால் இடம்பெயரும் நிலை ஏற்பட்டிருக்கிறது. குறிப்பாக எனது தொகுதியில் காட்டுமன்னார்குடி வரையில் இதை விரிவாக்கம் செய்ய திட்டமிட்டிருக்கிறார்கள். ஆனால் அவர்களுக்கு போதிய இழப்பீடு தருவதற்கு தயாராக இல்லை. ஏக்கருக்கு 1 கோடி ரூபாய், வீட்டிற்கு ஒருவருக்கு கட்டாயம் நிரந்தர வேலைவாய்ப்பு வழங்குவதற்கு அரசு ஆவண செய்ய வேண்டும் என்று வலியுறுத்துகிறேன். அது மட்டுமில்லாமல் சிஎஸ்ஆர் என்கிற அந்த பொது நிதி அந்த பகுதியைச் சார்ந்த கிராமங்களின் மேம்பாட்டுக்கு பயன்படுத்த வேண்டும். ஆனால் என்எல்சி நிர்வாகத்தினுடைய சிஎஸ்ஆர் நிதி என்பது வட இந்திய மாநிலங்களில், குறிப்பாக பாரதிய ஜனதா கட்சி ஆளும் மாநிலங்களில் பயன்படுத்தப்படுவது நிறுத்தப்பட வேண்டும். தமிழ்நாட்டை சாராதவர்கள் ஏராளமானவர்கள் வேலைவாய்ப்பை பெறக்கூடிய நிலையும் இருக்கிறது. இந்த அவலத்தை போக்குவதற்கு அரசு உரிய நடவடிக்கைகளை மேற்கொள்ள வேண்டும். சிஎஸ்ஆர் நிதியை அந்த பகுதியை மேம்படுத்துவதற்கு பயன்படுத்த வேண்டும் என்று கேட்டு அமைகிறேன். நன்றி, வணக்கம். சபாபதி மகோதய, मैं आपके माध्यम से पूरे सदन का और देश का ध्यान एक बहुत गंभीर विषय की तरफ ले जाना चाहता हूं। आज देश की जेल में लाखों कैदी बंद हैं और ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि जेल में रह के आप चुनाव तो लड़ सकते हैं लेकिन वोट देने का अधिकार नहीं है। तो मैं आपके माध्यम से सरकार से निवेदन करना चाहता हूं कि जो कैदी सजा याफ्ता नहीं है, जिनका केस अंडर ट्रायल है, ऐसे सभी कैदियों को मतदान करने का अधिकार दिया जाए। श्री अशोक नेते जी। धन्यवाद सभापति महोदय। सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से केंद्र सरकार का ध्यान महाराष्ट्र में मेरा संसदीय क्षेत्र गढ़चिरोली चिमूर की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं। अध्यक्ष महोदय, मेरा संसदीय क्षेत्र शायद देश का सबसे बड़ा घना आदिवासी बहुल नक्सल प्रभावित अविकसित आकांक्षित और उद्योगी क्षेत्र है। अध्यक्ष महोदय, मेरे संसदीय क्षेत्र में बड़े प्रमाण पे फॉरेस्ट है, 78% फॉरेस्ट है।
खनिज संपदा प्रचुर मात्रा में है। और सभापति में तो यही नहीं, तो ऐतिहासिक धार्मिक स्थल तीर्थ क्षेत्र भी बहुत बड़े प्रमाण पे है। जैसा कि सपराड़ा, कचारगढ़, मार्कंडेश्वर, बिनागुंडा, भौरागढ़, अरकतोंडी, रामदेगी, गायमुख, बड़े प्रमाण पे ये वहाँ पे ऐतिहासिक धार्मिक स्थल है। और सभापति महोदय, शिवरात्रि उत्सव के समय में बड़े प्रमाण पे लोग आना जाना करते हैं, लाखों भाविक वहाँ आते हैं। लेकिन अध्यक्ष महोदय, वहाँ का अभी तक कोई मैंने सर्वांगीण विकास नहीं हुआ। मांग रखिए। हाँ, मेरी डिमांड है अध्यक्ष महोदय, मेरी डिमांड है कि वहाँ पे कम से कम रास्ता, बीज, पीने का पानी, शौचालय, भक्त निवास, सांस्कृतिक केंद्र, धर्मशाला, बगीचा इत्यादि करना चाहिए। लेकिन और मेरी मांग है आपके माध्यम से केंद्र सरकार से कि ये धार्मिक स्थल, सभी धार्मिक स्थल है, ये सभी धार्मिक स्थल को पर्यटन सूची में यदि अगर डाले और इसका विकास किया, श्रीमती कविता सिंह जी, ये सभी धार्मिक स्थल का विकास होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद अध्यक्ष जी, आज मुझे सदन के माध्यम से मेरे बिहार राज्य के लोक महत्व की बातों को रखने का मौका देने के लिए। महोदय, मेरे बिहार राज्य में अनुसूचित जनजाति अंतर्गत लोहार जाति पाई जाती है। लोहरा नाम की कोई जाति नहीं पाई जाती है। प्रदेश और देश में लोहार जाति जो पूर्व से ही अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में आते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक के चलते उनसे अनुसूचित जनजाति का दर्जा ले लिया गया है। अतः मैं सदन के माध्यम से सरकार से आग्रह करती हूँ कि इस लोहार जाति को विधिवत अनुसूचित जनजाति में पूर्व की भांति शामिल करने का मौका दिया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद जी। धन्यवाद सभापति महोदय, आपने मुझे शून्यकाल में बोलने का अवसर दिया। सभापति महोदय, मेरा क्षेत्र बुलंदशहर दिल्ली NCR का हिस्सा है और यहाँ से बहुत ही नज़दीक है, लेकिन यातायात की सुविधाएं बहुत कम हैं। तो मैं आपके माध्यम से अपने शहरी विकास मंत्री से अनुरोध करना चाहता हूँ कि बुलंदशहर के लिए जैसा आपके लोकसभा क्षेत्र मेरठ के लिए दिल्ली से RRTS बनाया है, वैसा ही बुलंदशहर के लिए बनाया जाए, ताकि वहाँ के जो बुलंदशहर वासी हैं उनको आने जाने में सुविधा मिले और क्षेत्र का विकास हो। धन्यवाद। श्री कौशलेंद्र कुमार जी, आपने सुनकर पर बोलने का मौका दिया सभापति महोदय, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे संसदीय क्षेत्र में राजगीर में कुश्ती का इतिहास बहुत पुराना है सभापति महोदय। द्वापर काल से इसका इतिहास रहा है। मगध सम्राट इसी जरासंध अखाड़े में खुद दाव आजमाते थे। द्वापर काल में महाभारत शुरू होने से पहले जरासंध और कुंती पुत्र भीम के बीच 28 दिनों तक मल्ल युद्ध चला था। इसका चर्चा धर्म ग्रंथों में भी है। अखाड़े की कहानी काफी रोचक है। आज भी देश दुनिया से लोग आते हैं, उस अखाड़े में जाते हैं और मिट्टी लगाते हैं। सभापति महोदय, बिहार सरकार ने जरासंध अखाड़े के निकट जरासंध स्मारक बनाने का प्रस्ताव राज्य सरकार ने भारत सरकार को भेजा है। मेरा माननीय संस्कृति मंत्री जी से निवेदन है कि इसकी स्वीकृति शीघ्र दिलवाने की कृपा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद जी। धन्यवाद अध्यक्ष जी। भारत के आजाद होने के बाद जितनी सरकार बनी, उन सभी सरकारों ने हम भारतीयों को ST और OBC आरक्षण के तहत सभी ST SC और OBC समुदाय के साथ एवं आर्थिक रूप से कमजोर स्वर्णों को संविधान के सम्मत आरक्षण का लाभ दिया। लेकिन आज की परिस्थितियां बदल रही हैं, क्योंकि सरकारी उपक्रम को निजी हाथों में सौंपा जा रहा है और साथ ही सरकारी कार्यालयों में भी कॉन्ट्रैक्ट पर नौकरियां दी जा रही है। इससे विकास की गति तो बढ़ रही है, लेकिन SC ST और OBC एवं आर्थिक रूप से कमजोर स्वर्णों को संविधान सम्मत आरक्षण का लाभ नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि निजी कंपनियां कॉन्ट्रैक्ट नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था नहीं की है, जिससे स्वाभाविक रूप से SC ST OBC एवं आर्थिक रूप से कमजोर स्वर्ण आरक्षण का लाभ से वंचित हो रहे हैं।
मेरा आपके माध्यम से सरकार से मांग है कि प्राइवेट एवं कॉन्ट्रैक्ट नौकरियां में भी संविधान सम्मत आरक्षण की व्यवस्था एससी एसटी और ओबीसी एवं आर्थिक रूप से कमजोर श्रमिकों को सुनिश्चित किया जाए। श्री सुनील कुमार जी। सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से सरकार का ध्यान वाल्मीकि नगर से हवाई सेवा शुरू करने के संबंध में आकृष्ट करना चाहता हूं। महोदय, मेरा लोकसभा क्षेत्र वाल्मीकि नगर भारत और नेपाल की सीमा पर अवस्थित जंगलों और नदियों से घिरा हुआ भूभाग है। बिहार का एकमात्र टाइगर परियोजना यहीं पर है, जिसको देखने के लिए पर्यटक विभिन्न राज्यों से आते हैं। वाल्मीकि नगर लौह कुश की जन्मस्थली रही तथा महर्षि वाल्मीकि जी की कर्मभूमि रही है। यहाँ पर मदनपुर माता का मंदिर है, जहाँ पड़ोसी राज्यों से श्रद्धालु दर्शन करने के लिए आते हैं। लौरिया का अशोक स्तंभ तथा चाणकीगढ़ जैसे अनेक प्रसिद्ध स्थल हैं। वाल्मीकि नगर से हवाई सेवा शुरू करने से पर्यटकों को यहाँ पहुँचने में आसानी होगी तथा इस क्षेत्र में रोजगार का भी सृजन होगा। अतः मैं सदन के माध्यम से सरकार से मांग करता हूँ कि वाल्मीकि नगर से जल्द हवाई सेवा शुरू किया जाए। बहुत श्री गोपाल जी ठाकुर। आपके वाणी की विद्युत से इसमें प्राण आएंगे, आप बोलना शुरू कीजिए। इसके लिए बहुत बहुत अरे बोलिए। सभापति महोदय, उड़ान योजना में दरभंगा एयरपोर्ट को शामिल कर वहां से हवाई यातायात प्रारंभ करने हेतु मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और नव भारत के विश्वकर्मा और विश्व के सर्वश्रेष्ठ नेता आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी को 8 करोड़ मिथिला वासियों के तरफ से अभिनंदन, वंदन और बधाई देना चाहता हूं। महोदय, 8 नवंबर 2020 को इस एयरपोर्ट से विमानों की परिचालन प्रारंभ हुआ था और मुझे सदन को बताते हुए काफी हर्ष हो रहा है कि सीमित संसाधन के बावजूद उड़ान योजना अंतर्गत दरभंगा एयरपोर्ट देश का सबसे सफलतम एयरपोर्ट साबित हुआ है। महोदय, अभी तक 14 लाख लोग वहां से उड़ान भर चुके हैं और प्रधानमंत्री जी का जो सपना था हवाई चप्पल वाला हवाई सेवा करे, ऐसा ही वहां से हो रहा है। महोदय, लेकिन वहां पर काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ हम आपके माध्यम से सरकार से मांग करना चाहते हैं। दरभंगा एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का दर्जा दिया जाए, रनवे का काम पूरा किया जाए समय से और नया टर्मिनल बिल्डिंग जो बन रहा है वो तुरंत अविलंब पूरा किया जाए, 6 एप्रन की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। लाइटिंग के अभाव में 64 फ्लैट मेरा कैंसिल हुआ है, वहां लाइटिंग की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए और एयरपोर्ट का नामांकन कवि कोकिल बाबा विद्यापति एयरपोर्ट के नाम से नामांकन किया जाए और बिहार सरकार से 54 एकड़ जमीन अविलंब हस्तांतरित किया जाए और जंगली जानवर वहां तबाह मचाया हुआ है तो 400 जंगली जानवर को वहां से अविलंब हटाया जाए, चारदीवारी का ऊंचीकरण किया जाए और सीसीटीवी एयरपोर्ट के गेट से लेकर दिल्ली मोड़ तक राज्य सरकार सुनिश्चित करावे और वहां का किराया अधिक है, इस पर भी थोड़ा सभापति महोदय के माध्यम से मांग करना चाहूंगा जो किराया कम हो जी। आपने 0 आवर में मुझे भाग लेने की अनुमति दी, बहुत बहुत धन्यवाद महोदय। महोदय, मेरा क्षेत्र झंझारपुर जो नेपाल के बॉर्डर पर अवस्थित है और महोदय झंझारपुर से लौखा करीब 12 सालों से अमान परिवर्तन रेलवे का काम चालू है और अधूरा है महोदय। तो आपके माध्यम से मैं माननीय रेल मंत्री जी से आग्रह करना चाहूंगा कि महोदय वो क्षेत्र मिथिला का पेंटिंग से जुड़ा हुआ है क्षेत्र, महोदय वहाँ मखाना के खेती से जुड़ा हुआ है क्षेत्र, महोदय अगर झंझारपुर लौखा बाजार जो नेपाल के बॉर्डर पर अवस्थित है, महोदय अगर जल्द से जल्द काम अधूरा काम पूरा हो जाएगा तो वहाँ के जनता में खुशहाली आएगी, व्यापार में, नौकरी में लोग बाहर जाएंगे। सर, महोदय एक आपसे आग्रह है, माननीय मंत्री जी से आपके माध्यम से, कि दिल्ली से आसाम की ओर जाने वाली नई एक्सप्रेस गाड़ियां दिया जाए जो दरभंगा होते हुए भाया झंझारपुर होते आसाम की ओर जाएगी।
दूसरी कलकत्ता और दिल्ली से जयनगर जाने वाली ट्रेन को महोदय राजनगर और खजौली में वहाँ ठहराव का व्यवस्था किया जाए। बहुत बहुत नितेश पटेल जी। सभापति महोदय आपके माध्यम से रेल मंत्री जी से अनुरोध करना चाहता हूं कि वंदे भारत ट्रेन नंबर 20901 20902 गांधीनगर से मुंबई सेंट्रल के मेरे लोकसभा क्षेत्र आनंद रुकती नहीं है, तो मैं रेल मंत्री जी से प्रार्थना करता चाहता हूं कि वहां स्टॉपेज दे और पेटलाद शहर और खंभात शहर दोनों में रेलवे का फ्लाईओवर कामकाज बंद है, तो जल्द से जल्द चालू करने के लिए मैं रेल मंत्री जी से अनुरोध करता हूं। श्री राम शिरोमणि जी। सभापति महोदय, मैं भारत सरकार का ध्यान ग्राम सभाओं की तरफ दिलाना चाहता हूं। अभी कुछ दिन पहले मनरेगा मजदूरों की हाजिरी मोबाइल से दोनों टाइम लेने के लिए आदेशित किया गया है। सभापति महोदय, हमारा लोकसभा क्षेत्र श्रावस्ती बलरामपुर जो नेपाल बॉर्डर से सटा हुआ है, तमाम ऐसे क्षेत्र हैं जो नेटवर्क नहीं रहता है और मोबाइल फोन पर हाजिरी नहीं लग पा रही है, वहाँ के ग्राम प्रधान काफ़ी परेशान हैं, तो मैं चाहता हूँ कि कम से कम उसके लिए एक नियम बनाया जाए और उनको इससे निजात मिले। साथ साथ मैं सभापति महोदय, मनरेगा के द्वारा कराए गए जो भुगतान होते हैं ग्राम प्रधान का, जो लेबर और मटेरियल का पैसा होता है जनपद स्तर पर, उसका भी भुगतान काफ़ी दिनों में किया जाता है, उस पर भी विचार किया जाए और मनरेगा का ग्राम प्रधानों का वेतन, ग्राम प्रधानों का वेतन जो है उसको कम से कम 25 से 30 हजार रुपया प्रतिमाह किया जाए। जी। साथ साथ महोदय, मैं आपके माध्यम से भारत सरकार से मांग है कि ग्राम प्रधानों की समस्याओं पर संज्ञान को लेकर कार्रवाई करने का कष्ट करें। धन्यवाद। माननीय सभापति महोदय, बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि कांग्रेस शासित हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश में अशांति और दहशत का माहौल है, भय का वातावरण है, शराब नशे की वस्तु का खुला बाजार चल रहा है, जुआ सट्टा भ्रष्टाचार का माहौल है। ईडी के छापे में मुख्यमंत्री के प्रिय अधिकारी एवं उसके कांग्रेसी सिपा सलाहकार आज जेल में हैं। खुलेआम लूटपाट, चोरी, बलात्कार और हत्याएं हो रही है। आदिवासी बाहुल बस्तर क्षेत्र में सरकार के संरक्षण में नक्सलियों द्वारा भाजपा के निर्दोष पदाधिकारियों और जनप्रतिनिधियों की खुलेआम हत्या की जा रही है, साथ ही वीर सैनिकों की भी हत्या की जा रही है। मैं उन्हें अपनी ओर से शोक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। माननीय सभापति महोदय, आपके माध्यम से मैं माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय हमारे गृह मंत्री जी से निवेदन करूंगा कि केंद्रीय एजेंसियों से इसकी जांच कराकर दोषियों को सख्त से सख्त सजा दे, ताकि हमारे यहाँ की जनता को राहत मिल सके। श्री के जी माधव जी। थैंक यू वेरी मच स्पीकर सर। यावत् भारत देश अत्यंत तक्कव वर्षपातम नमोदये प्रांतम एदैना उंदा अंटे अदि रायलसीमा प्रांतम। रायलसीमा प्रांतमलो अनेक संवत्सरालुगा वर्षालु सक्रमंगा कुरुवक वागुलु वंकलु एंडि भूमुलु नेरेलिपोयि పట్టడ అన్నం పెట్టే రైతు అన్నమో రామచంద్ర అంటూ వయోవృద్ధులను, పసి పిల్లలను ఇళ్ల దగ్గర వెళ్లి వలసలకు పోతున్న విషయాన్ని యావత్ భారతదేశం గమనించాలని ఈ సందర్భంగా తెలియజేస్తున్నాను. దీన్ని చూసి చలించిపోయిన మా గౌరవ ముఖ్యమంత్రి వైఎస్ జగన్మోహన్ రెడ్డి గారు రాయలసీమ లిఫ్ట్ ఇరిగేషన్ని అనౌన్స్ చేస్తే అది ఎక్కడ ఇబ్బంది పడుతుందో, ఎక్కడ ఇరుక్కుపోయిందో కూడా అర్థం కాని పరిస్థితి మాకు ఉంది. దయచేసి కేంద్ర ప్రభుత్వం ఇంటర్వీనై ఈ రాయలసీమ లిఫ్ట్ ఇరిగేషన్ ఎక్కడైతే ఆగి ఉందో దానికి తక్షణమే దాన్ని సరిచేసి దానికి న్యాయం చేసి మా రాయలసీమ లిఫ్ట్ ఇరిగేషన్ని త్వరితగతిన ప్రారంభించవలసిందిగా నేను మీ ద్వారా కేంద్ర ప్రభుత్వాన్ని కోరుచున్నా. శ్రీ ఉన్మేష్ పాటిల్ జీ. अध्यक्ष महोदय, महाराष्ट्र को वीर सावरकर, ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले जैसे क्रांतिकारियों को और सुधारवादियों की भूमि के रूप में जाना जाता है। वीर सावरकर
एक स्वतंत्र सेनानी, राजनेता, समाज सुधारक और हिंदुत्व के सूत्रधार थे। महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले समाज सुधारक थे जिन्होंने जाति व्यवस्था और समानता के खिलाफ लड़ाई लड़ी। 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की ताकि समाज के पिछड़े वर्ग को उनका अधिकार दिया जाए। उन्होंने 1848 में भिड़ेवाड़ा जो पुणे में है वहां के पहला स्कूल शुरू करने का श्रेय उनको दिया जाता है और जिनकी शिक्षिका भी वो थी। इन सुधारकों ने समानता, शिक्षा और हिंदुत्व के लिए लड़ने के साथ साथ हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ी भूमिका निभाई है। मैं सरकार से अनुरोध करता हूं कि हमारे देश के उनके योगदान को सम्मान देने के लिए वीर सावरकर जी, महात्मा फुले जी और सावित्रीबाई फुले को मरणोपरांत सम्मानित किया जाना चाहिए। यह हमारे राष्ट्र के लिए उनके बहादुर प्रयासों, बलिदान के लिए एक श्रद्धांजलि होगी और भविष्य के पीढ़ी को भी प्रेरित करेगी। धन्यवाद सभापति महोदय, थैंक यू फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी टू रेज अ वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू इन जीरो। सर, एक गांव है गुंबारीगुड़ा विच इज अबाउट 3 किलोमीटर फ्रॉम दसमंतपुर इन कोरापुट डिस्ट्रिक्ट सर, बट अनफॉर्चुनेटली द जीपी हेडक्वार्टर्स ऑफ गुंबारीगुड़ा इज अराउंड 40 किलोमीटर फ्रॉम गुंबारीगुड़ा इन रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट कुचाईपदर जीपी इन काशीपुर ब्लॉक। सर, दिस इज बिकॉज हिस्टोरिकली द किंग ऑफ जयपुर हैड डोनेटेड गुंबारीगुड़ा टू द किंग ऑफ काशीपुर, but after the independence and after 75 year independence the villages from Gombariguda which is about 3 km from Dasmanpur block they have to travel 40 km to get their PDS, all the facility available by the government. So respected speaker sir, through you I would like to request the honorable prime minister of the country to correct this inconsistency and let Gombariguda be part of Dasmanpur block and Koraput district so that the injustice which has been done for the last 75 years is been rectified and the villages are properly addressed. Thank you sir for giving me the opportunity. आपने मुझे शून्यकाल में बोलने का अवसर दिया। मेरे खंडवा संसदीय क्षेत्र जो रेलवे के लिए जो है एक इंदौर से महाराष्ट्र अकोला ब्राडगेज का काम शुरू है और मेरे संसदीय क्षेत्र खंडवा में ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग भी है और खंडवा से लेकर तो सनावत तक का जो रेलवे ट्रैक है वो लगभग बनकर तैयार है। उसको मैं रेल मंत्री से आपके माध्यम से आग्रह करना चाहता हूँ कि इंदौर से अकोला ब्राडगेज जल्द से जल्द कार्य शुरू किया जाए और सनावत से लेकर खंडवा तक के जो ब्राडगेज कंप्लीट हो चुका है उसको तत्काल शुरू किया जाए ताकि वहां के श्रद्धालुओं और यात्रियों को आवागमन में सुविधा मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बढ़िया। दिलेश्वर कामत जी। संसदीय क्षेत्र सुपौल बिहार में 86 वर्षों के बाद कोसी ब्रिज पर रेल परिचालन प्रारंभ हुआ किंतु उस 2 वर्ष अभी तक उस कोसी ब्रिज पर रेल परिचालन होने के बाद ही इस हमारा जो सुपौल जिला है वहाँ के वासियों को पटना राजधानी और दिल्ली भारत की राजधानी तक जाने का जो सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ है। उस क्षेत्र में कोई भी मेल एक्सप्रेस ट्रेन आज तक नहीं दिया है। मैं माननीय रेल मंत्री से मांग करता हूँ कि सुपौल जिला होते हुए कम से कम एक मेल एक्सप्रेस ट्रेन पटना ता एक मेल एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली के लिए दिया जाए। साथ ही रेलगाड़ी संख्या 13205, 13206 तथा 12554, 12553 को भाया सुपौल सरायगढ़ दरभंगा होते हुए पटना दिल्ली परिचालित किया जाए एवं इंटरसिटी ट्रेन नंबर 13331, 13332 जो सहरसा तक आती है उसका विस्तार फारबिसगंज भाया सुपौल सरायगढ़ होते हुए किया जाए। धन्यवाद। आज एक संगीन विषय उड़ीसा का महोदय, आपके भी संज्ञान में लाना चाहता हूं और संसद के भी संज्ञान में लाना चाहता हूं महोदय। गंभीर विषय है। 29 जनवरी को महोदय उड़ीसा का जो स्वास्थ्य मंत्री थे उनको पुलिस ने गोली मार दी महोदय। और ऐसा है कि वो जहां के विधायक थे, मेरे संसदीय क्षेत्र में विधायक भी थे, उनके साथ एक ही साथ हम लोग पढ़ाई करते थे 40 साल पहले महोदय। अभी तक 15 दिन हो गया, क्राइम ब्रांच जो इसका इन्वेस्टिगेशन कर रही है कोई कारण अभी तक पता नहीं पाया। फिर महोदय ये लोग केंद्र का सहायता लेते हैं, कहां लेते हैं कि नार्को टेस्ट करना है, पॉलीग्राफिक टेस्ट करना है, मैपिंग करवाना है, ड्रोन मैपिंग करवाना है, इसमें केंद्र का सहायता लेते हैं, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन बोलने से डरते हैं। मेरा महोदय ये कहना है आपसे
कि ये क्राइम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन से कुछ होने वाला नहीं है। मेरा यही मांग है महोदय आपके माध्यम से भारत सरकार को कि इसका सीबीआई इन्वेस्टिगेशन किया जाए और ये मंत्री महोदय को क्यों पुलिस ने मारा उसका कारण की ढूंढ के निकालना चाहिए। धन्यवाद महोदय। श्री लवू श्री कृष्ण जी बुला के फिर तो बुला देते हैं, विषय परिवर्तित कर। नॉट ओनली द अपोजिशन बट फॉर द ट्रेजरी बेंचेस आल्सो सर। The other day, Railway Minister was mentioning about a redevelopment of railway station and platforms and everything, sir. But what is the point of redeveloping the railway stations unless he runs the trains, sir? One example I can give you is, before COVID, before the pandemic, in my constituency there is a Pirigulala railway station, sir. There was 17 stops that were happening, sir. When the train is plying from Secunderabad to Guntur or Guntur to Secunderabad, there were 17 trains that were stopping, sir. But now after COVID, it has come down to 10, sir. And on, from one direction, in the other direction, it is only 7 trains that are stopping, sir. It is almost less than half the trains are now stopping, sir. So what is the point of Railway Minister redeveloping the stations if he doesn't stop the trains, sir? So we request, not just for myself, sir, but everyone in this house that go back on it and make sure that all the trains that are having stoppages earlier should be stopped, sir, mainly with the respect of my constituency. Thank you. Also. Thank you. Thank you. Thank you. Now 0 hour is over. आइटम नंबर 31 आदर्श स्टेशन योजना के अंतर्गत रेलवे स्टेशनों का सौंदर्यकरण और आधुनिकीकरण इत्यादि। श्री निहाल चंद चौहान जी।